Assalamu alaikum. My name is Misam Javed. For those who don't know my introduction, I am currently in my 8th semester of BS Media and Communication, heading the Society Marshals, being the chief of the society. I welcome everyone to this session. Talking about my credentials, that why I am a speaker here. So basically, I am a debater, a national level debater. I have been awarded with several accolades in debating in Urdu and English both. Iske ilawa, I have been working with several NGOs as a social worker, as an activist, as a research advisor, as a director of research analysis wing. I completed my bachelor's as a private candidate from Punjab University, specialization in history and journalism, pursuing my international relations, master in international relations from University of Sargodha as a private candidate. Other than that, I have been selected as exchange student in Mevlana Student Exchange Program. So I guess this is enough for a speaker to speak. I have also worked at Dunya News as a researcher and a writer. So here I am currently leading the Marshals Club. I have led the debating society also of UMT. So here I will speak about communication and leadership skills. To accompany me as a guest speaker, she is our colleague. She is a brilliant personality. She is working as a social activist. She is a nutritionist. She is working with several NGOs. Miss Amna Sattar, she will introduce herself later on when it is her turn. So we will formally start it in a minute. Let me share the screen. So we will start with what is communication, communication barriers, effective communication, that why communication is necessary, and etc. Then we will move on to the leadership, and the practical application of leadership and communication would be disseminated. The message would be disseminated by am I audible to Shahzeb? Yes, you are audible, bhai. Okay. So, can you see the screen? Yes, we can see. Sahi. So, let's formally start with communication. Communication, what is communication? Communication kya hai? Communication kyun hai? Communication zaruri kyun hai? Communication ka concept kahan se aaya? अगर हम हिस्ट्री से बात करना स्टार्ट करें तो जब हंटर गैदर्स होते थे, हंटर गैदर्स जिन्हें कहा जाता है, जो कि अपना डेली लाइफ रूटीन को सेट करते थे थ्रू हंटिंग, उनका डे नाइट रूटीन की हंटिंग होती थी, तो हम उधर से स्टार्ट करते हैं. सो बेसिकली उस वक़्त वो अपने मैसेज को थ्रू डिफरेंट मीन्स डिसमिनेट करते थे अपने उनके पास पत्थर से स्क्रैच लगा दिया पत्थरों के ऊपर ही. उसके अलावा ड्रम बीटिंग हो गई, उसके बाद आग से मैसेज पहुंचाना कि समथिंग इज़ हैपनिंग हियर. इसी तरह फिर इसके अंदर प्रोग्रेस आई. प्रोग्रेस आने के बाद ड्रम स्टार्ट हुए. ड्रम्स के थ्रू आप साउंड के ज़रिए मैसेजेस पहुँचाना स्टार्ट किए. इसी तरह प्रोग्रेस होती गई तो इसके बाद कुछ लैंग्वेज के कॉन्सेप्ट जनरेट होना शुरू हुए, जो कि पहले लैंग्वेज सिंपली कोई इतनी सबसे जो स्टार्टिंग में लैंग्वेजेस बोली जाती थी उसमें हिब्रू कहा जा सकता है लैंग्वेज को, जो कि इस टाइम नेशनल लैंग्वेज है इसराइल की. जूडाइज़म की बेसिकली जो आपका जो जूडाइज़म है वो बेसिकली हिब्रू जो है उनको फॉलो करते हैं उस लैंग्वेज को. तो इसी तरह लैंग्वेज के अंदर प्रोग्रेस आती गई. प्रोग्रेशन के बाद अब हम जिस स्टेज पे हैं ये भी एक पिनकल नहीं है आपकी कम्युनिकेशन का. कम्युनिकेशन अभी भी प्रोग्रेस में है.
कम्युनिकेशन के मेथड्स चेंज हो गए, कम्युनिकेशन करने का जरिया चेंज हो गया, लेकिन कम्युनिकेशन रही स्टार्ट से. हम ये देखते हैं कि स्टार्ट से कम्युनिकेशन है, लेकिन अफेक्टिव कैसे हुई, उसके अंदर चेंज क्या आया. अभी इस टाइम हमारा एरिया ऑफ कंसर्न रोड नहीं है, इससे सिर्फ एक बैकग्राउंड बताने का मकसद ये होता है कि सो एवरीवन शुड नो दैट व्हाट हैपेंड इन द पास्ट दैट व्हाट एंड व्हाट स्टेज वी आर राइट नाउ. ये चीज़ जानने के लिए कि हम इस टाइम कहाँ पे हैं, हमें पास्ट जानना लाजमी है. दोज हु फॉरगेट देयर पास्ट आर डूम टू फेल. एक्चुअली दिस इज़ अ कोट फ्रॉम अ ग्रेट लीडर, आई कॉन्ट रिमेंबर हिज नेम. सो Let's start with the communication process. What is communication? Anyone wants to contribute? What is communication? Koi bhi participate kar sakta, koi bhi bata de. Yes, Bisma, sure. For me, I guess the way how we can communicate or deliver our perspective to the other person is our way of communication. The ideas, the thinking, the way we deliver it to the other person. Fine. Kindly lower your hand. So, very apt. Someone else. Zoya. It's basically the ways of exchanging information among people. Pertinent. Very pertinent. Anyone else who wants to contribute? Shazib. Basically. Communication is the key. Like when we communicate with other people, we get to know the other person. By communication, we can get through the people's minds, or we get to know that how is the person and what is their thinking and etc. Okay, fine. So communication. So the pertinent definition is given by Zoya, that how that you send your ideas to the other person. The information to the other person and he or she receives it. So basically, ये आपके सामने एक basic communication का model है, screen पे share हो रहा है. Communication process क्या होता है? Sender एक अपना idea भेजता है अगले बंदे को through particular channel. वो आपका सामने भी हो सकता है, सामने है तो आपका यानी word of mouth है वो. अगर आप किसी को अपने telephone के जरिए आप call पे कह रहे हैं तो एक आपका जो telephone है वो आपका channel है. आप टेक्स्ट कर रहे हैं तो आपका टेक्स्ट मैसेज के थ्रू जो जैसे जा रहा है मैसेज वो आपका चैनल है. आगे रिसीवर है जो आपका मैसेज रिसीव करता है और उसके बाद आपको फीडबैक देता है वो. ठीक है, इसके दरमियान एलिमेंट जो है वो नॉइस का आता है कि कोई भी किसी किस्म की डिस्टॉर्शन हो सकती है. नॉइस जो है बेसिकली हम कम्युनिकेशन बैरियर भी ले सकते हैं. अब सेंडर का जो आइडिया है वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है. सेंडर आपका अगर एक म्यूजिशियन है तो वो म्यूजिक के फॉर्म में अपने रिसीवर्स को अपना म्यूजिक डिलीवर कर रहा है, म्यूजिक उसे सुना रहा है, तो वो एक आइडिया अपना आगे से डिलीवर कर रहा है उन्हें. और इन मॉडर्न डे हम देखते हैं कि यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, साउंड क्लाउड पे, स्पॉटिफाई, देर आर सेवरल अदर एप्लीकेशंस, वहाँ पे हम उनको फीडबैक भी दे सकते हैं. हम उन्हें फीडबैक दे रहे होते हैं कि आपका सॉन्ग अच्छा है, हम उन्हें रिएक्शंस दे के बता रहे होते हैं, हम उनके लाइव वीडियोज़ पे उन्हें कमेंट कर रहे होते हैं. तो इन सारे प्रोसीजर से हम देखते हैं कम्युनिकेशन अपनी एक अच्छी फॉर्म में इस टाइम प्रिवेल कर रहा है पूरी दुनिया के अंदर, पूरी सोसाइटी के अंदर. और जो लोग कम्युनिकेट नहीं करते, अनफॉर्चुनेटली जो कम्युनिकेशन से बैकस्टेप रहते हैं, कम्युनिकेशन करना अच्छा नहीं समझते, जो कम्युनिकेशन करते नहीं हैं, वो बाय एंड लार्ज वो कहीं ना कहीं नज़र आता है कि सोसाइटी में बहुत पीछे हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं है कि अपना आइडिया किस तरह डिलीवर करना है. जो अपना आइडिया डिलीवर करता है बेसिकली उसे ही इस बात का बेसिकली आइडिया है ट्रू एसेंस में के अगले बंदे को अपनी बात समझानी कैसे है, आपने अगले बंदे से डील किस तरह करना है. जब तक आपको ये चीज़ नहीं आएगी, यू कैन नॉट सक्सीड आइदर इन स्टडीज और इन योर होप इन योर वर्ल्डली लाइफ और इन योर ऑफिशियल वर्क, एनीवेयर यू कैन नेम इट जस्ट. और आप कहीं भी सक्सीड नहीं कर सकते इफ़ योर कम्युनिकेशन स्किल्स आर नॉट अप टू द मार्क. इवन इफ दे आर रन ऑफ द मिल, इट इज़ फाइन, बट the communication skills must be up to the mark for clinching any scholarship, for clinching any a person's trust, to succeed make any relationship successful, to clinch any job, to succeed in your studies. Kahin bhi kisi bhi cheez ke liye communication sabse lazmi hai, aur ye basic aapke samne model hai communication ka.
क्या अपना आइडिया बोलते हो, बताते हो अगले बंदे को? जैसे मैं अभी आपको अपना आइडिया बता रहा हूँ थ्रू एक चैनल जूम के जरिए, मैं आपको बता रहा हूँ इंटरनेट इसके अंदर इन्वॉल्व है, इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी इन्वॉल्व है, इसके अंदर जो है ये जूम जो एप्लीकेशन है ये इन्वॉल्व है, ठीक है? उसके बाद आप लोग सारे रिसीव कर रहे हो, मैं अकेला एक सेंडर हूँ और आप सारे रिसीवर्स हो मेरे। अब यहाँ पे अगर डिस्टॉर्शन आता है मेरी आवाज़ के अंदर या कोई भी किसी किस्म का बैरियर है, तो आप लोग मेरी बात को अच्छे तरीके से परसीव नहीं कर सकोगे, जो बीच में नॉइस का कॉन्सेप्ट है। या अगर आपको, अगर आप समझ रहे हो कि मैं कहीं पे मुझे फीडबैक देना चाह रहे हो, तो आप यहीं पर मुझे इंटरप्ट करोगे और आप बताओगे कि ये चीज़ जो है ये इस तरह नहीं, इस तरह है, या आप बिल्कुल ठीक बात कह रहे हैं, या फिर आप मुझे किसी भी इसी तरह आप कोई भी फीडबैक मुझे देंगे तो ये आपका फीडबैक आ जाएगा। और ये एक साइकिल चलता रहेगा, ये साइकिल एक कंटिन्यूस परपेचुअल घूमता रहेगा और ये चलता रहेगा जब तक इसे एक साइड से बंद ना किया जाए। अगर मैं इसे बंद कर दूंगा तो यानी मैं सेंडर हूँ यहाँ पे मेन, तो आपका सेंडर जो है वो चला गया, तो कम्युनिकेशन आपका जो है वो ख़त्म हो गया। यहाँ पे चैनल बंद हो गया, यहाँ पे जूम बंद हो गया, तो यानी हमारा बीच में से जो लिंक है, जो ब्रिज है, वो ब्रिज यहाँ पे टूट गया हमारा, ठीक है? अब कम्युनिकेशन तो हो गया कि इसके अंदर आइडियाज़ आ गए, इसके अंदर फीलिंग्स आ गई, इसके अंदर म्यूजिक आ गया, इसके अंदर रिटन फॉर्म में आ गया, इसके अंदर आपके फेशियल एक्सप्रेशन आ गए, ये सारा कुछ तो कम्युनिकेट आइडिया हो, ये सारा कुछ सेंडर ने भेज दिया, रिसीवर ने रिसीव भी कर लिया, लेकिन उसके दरमियान में उसे कुछ बैरियर्स फेस करने पड़ते हैं अक्सर। वो बैरियर्स क्या होते हैं? ये बैरियर्स कुछ ये हैं, अगर हम वर्बली बात कर रहे हैं, रिटन लेवल पे बात कर रहे हैं, तो लैंग्वेज बैरियर आ रहा है। यानी अगर मैं बात कर रहा हूँ, मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ, राइदर आई एम टॉकिंग इन इंग्लिश, तो यहाँ पे मेन प्रॉब्लम क्या आएगा? अगर आप लोगों को उर्दू नहीं आती, अगर आप में से किसी को, तो उसका सबसे बड़ा मसला ये आएगा कि आप लोगों को मेरी बात समझ नहीं लगेगी। जब बात समझ नहीं लगेगी तो आप लोगों को पता ही नहीं मैं बात के कह रहा हूँ, आप लोगों को बिल्कुल आइडिया नहीं होगा। और अगर मैं इंग्लिश में बात कर रहा हूँ और कुछ लोगों को इंग्लिश नहीं आती, तो इवेंचुअली उसे भी समझ नहीं लगेगी कि क्या बात हो रही है आगे आपके सामने। तो बेसिकली लैंग्वेज बैरियर तो बहुत एक आम सा है, कॉमन सा है, जो सारों को आइडिया है कि लैंग्वेज आपको ना आती हो किसी दूसरे की, तो आप अपनी बात कम्युनिकेट नहीं कर सकते। सेकेंड बैरियर जो एक बहुत ज़्यादा हम देखते हैं, जो कि प्रिवेलेंट है हर जगह पे, अब इस टाइम भी प्रिवेलेंट हो गया यकीनन, कि कुछ लोग साइकोलॉजिकली इस टाइम कहीं और होंगे। आप सोच कुछ रहे हैं, आप सोच अपनी लाइफ के बारे में रहे हैं, लाइफ गोल्स के बारे में रहे हैं, और मैं आपको कोई लेक्चर दे रहा हूँ यहाँ पे बैठ के, तो यू आर नॉट परसीविंग, यू आर नॉट जस्ट परसीविंग इन लेटर एंड स्पिरिट दैट व्हाट आई एम टेलिंग यू गाइस, दैट व्हाट आई एम ट्राइंग टू टीच यू गाइस, ठीक है? तो साइकोलॉजिकली आपका मौजूद होना बहुत लाजमी है कि आप अगले बंदे को सुने, अगले बंदे से बात करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप जो है इस बात को देखें कि आप साइकोलॉजिकली तो प्रेजेंट हैं उस जगह पे। और अगर आप नहीं हैं, तो आप राइट अवे अगले बंदे को बताएं कि सर मैम काइंडली गिव मी 5 मिनट्स और 10 मिनट्स और व्हाटएवर सूट्स, कि मैं जो हूँ अपने उस मेंटल स्टेट में आ जाऊँ, वापस आ जाऊँ, कि मैं उस स्टेट से प्रॉपरली आप अगले बंदे के साथ, आपके साथ आपकी बात को समझ सकूँ। क्योंकि आप बात को नहीं समझ रहे, अगर आप टीचर की कोई बात सुन रहे हैं, हमारे ऑनलाइन क्लास में सबसे बड़ा मसला क्या फेस आया कि बच्चे जो हैं वो या तो अपने बेड में होते हैं या फिर जो है वो किसी और काम में बिजी होते हैं, साइकोलॉजिकली वो प्रेजेंट नहीं होते क्लास में, और बाद में कंप्लेन मैक्सिमम टाइम्स ये आती है कि हमें समझ नहीं आई। टीचर की तरफ से भी गलती हो सकती है, मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि बच्चों की साइड से गलती, टीचर की साइड से भी गलती हो सकती है, एवरीवन इज जस्ट ह्यूमन बीइंग, तो ह्यूमन बीइंग से ही गलती होती है हमेशा। तो साइकोलॉजिकल प्रेजेंट होना बहुत लाजमी है किसी भी चीज़ के लिए। आप किसी बुक को रीड कर रहे हैं, आप किसी मैसेज को रीड कर रहे हैं, आप किसी के साथ अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ा रहे हैं, तो आप रिलेशनशिप में भी अगर आपने साइकोलॉजिकली प्रेजेंट नहीं है, अगर आपने लाइफ गोल्स के साथ भी साइकोलॉजिकली प्रेजेंट नहीं है, अगर आप अपने किसी कॉम्पिटिशन में जा रहे हैं, रिटन राइटिंग कॉम्पिटिशन है, सिंगिंग कॉम्पिटिशन है, वहाँ भी साइकोलॉजिकली आप प्रेजेंट नहीं है, आपका साइकोलॉजिकली आप कहीं और हैं, तो आप इस बात को फील करेंगे कि आप अपना फुलेस्ट नहीं दे सकते उस जगह पर। आप चाहे वो फिर कोई भी फील्ड है, वहाँ पे सक्सीड नहीं कर सकते, ठीक है? तो साइकोलॉजिकल बैरियर ये होता है कि आप मेंटल स्टेट आपके नहीं होती, यहाँ आप स्ट्रेस में होते हैं, कुछ और सोच रहे हैं, आप को पता नहीं है कि क्या हो रहा है आपके सामने, क्योंकि आप मेंटली किसी और जगह पे हैं। तो टू बी मेंटली प्रेजेंट वाइल कम्युनिकेटिंग विद अदर पर्सन इज इंडिस्पेंसेबल, तो हमें इस चीज़ को भी फोकस में रखना पड़ता है। थर्ड थिंग है फिजिकल बैरियर, ठीक है? फिजिकल बैरियर्स के अंदर आपके किसी भी किस्म के फिजिकल बैरियर्स आ सकते हैं, कि अगर मैंने किसी को मैसेज सेंड किया और उसके पास फ़ोन नहीं है, ठीक है, उसका फ़ोन जो है वो ख़राब है, किस तरह मुझे इस चीज़ का आइडिया, फिजिकल बैरियर आ गया है किस्म का, या फिर किसी को बोलना नहीं, कोई डेफ है तो उसकी बात समझ नहीं लगेगी, ठीक है, जिसे डेफ एंड डम भी कहा जाता है, ठीक है,
जो कि जिनको सुनाई नहीं देता, जो बोल नहीं सकते, उनके साथ एक फिजिकल बैरियर क्रिएट हो जाता है, ठीक है, उनको हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते प्रॉपरली उनकी जब तक साइन लैंग्वेज ना आए हमें, ठीक है। फिजिकल बैरियर के अंदर ही मैं लैंग्वेज बैरियर को भी इंक्लूड कर सकता हूँ, क्योंकि जब हमें पता ही नहीं है अगले बंदे की लैंग्वेज का, तो वो क्या एक्ट कर रहा है, वो अपने हाथों से हमें क्या कन्वे करने की कोशिश कर रहा है, वो हमें ट्रूली नहीं समझ आएगा। अगर वो हमें इशारा कर देगा जी कि ये एक क्लॉक है, इस तरह करके हम उसे पूछ लेंगे, तो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन अगर हमने उसे कोई चीज़ चाहिए हमें उसे हमें लेकिन उसको अप्रोप्रिएट वर्ड ही नहीं मिल रहा और वो हमारे आसपास प्रेजेंट भी नहीं है, तो यहाँ पे एक फिजिकल बैरियर भी जनरेट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद फिजिकल बैरियर में और बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। उसके बाद एटीट्यूड बैरियर आ जाता है आपका, कि आपका एटीट्यूड जो है अगले बंदे के साथ प्रॉपर नहीं है, आप सुनना नहीं चाह रहे अगले बंदे को, आप जो है या आप अपनी कम्युनिकेट करते हुए आप अपनी किसी सेल्फ इस्टीम के अंदर हैं, आप एक अपनी ईगो बना के बैठे हुए हैं कि आप अगले बंदे से कम्युनिकेट नहीं करना चाह रहे, तो उस टाइम भी आपको अगले बंदे की बात समझ नहीं लगेगी, आपको समझ नहीं लगेगा अगला बंदा कहना क्या चाह रहा है, आप उसकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है, ठीक है। तो टू लिसन इज़ ऑल्सो एन एसेंशियल पार्ट ऑफ कम्युनिकेशन, अगले बंदे को सुनना भी लाजमी है कि अगला बंदा सुन भी रहा हो। यहाँ पे आगे परसेप्शन बैरियर दो दफ़ा लिखा हुआ है, परसेप्शन बैरियर एक ही है, परसेप्शन बैरियर आ जाता है उसके अलावा कि आप परसीव अगला बंदा क्या कह रहा है, तो यहाँ पे अगर मैं कोई बात करता हूँ तो अगले बंदे को परसीव ही नहीं कर सकता, अगर मैं यहाँ पे कोई भी किसी भी पॉलिटिकल टर्म पॉलिटिकल टर्मिनोलॉजी यूज़ कर लेता हूँ या फिर मैं कोई इस तरह की पॉलिटिकल बात कर लेता हूँ जो कि अगले बंदे से अगले बंदे को परसीव करने में मुश्किल हो, क्योंकि उसकी हिस्ट्री का नहीं पता, उसे डेवलपमेंट्स का नहीं पता, तो वो उस चीज़ को परसीव नहीं कर पाएगा, वो अपना सर तो हिला देगा कि ठीक है हाँ ये हो रहा है, लेकिन वो परसीव नहीं कर सकेगा उस चीज़ को। तो टू परसीव इज टू कम्युनिकेट विद अदर ऑन अदर पर्सन लेवल इज ऑल्सो नेसेसरी, ये सारा कुछ बहुत नेसेसरी है कि हम अगले पर्सन के लेवल पर जाके बात करें। अगर मैं इधर बात कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं बात कर रहा हूँ किसी बायोलॉजी के स्टूडेंट के साथ, ठीक है, और मैं जो हूँ एक मैथमेटिक्स का स्टूडेंट हूँ, अगर मैं उसे कोई मैथ की टर्मिनोलॉजी बोल दूंगा, कोई इस तरह की बात उसके साथ कर दूंगा जो जिसका उसे पता ही नहीं है, तो वो मेरी बात को परसीव ही नहीं कर सकेगा, वो बायोलॉजिकल टर्म बोल देता है कोई, बायोलॉजिकल बात कर देता है कोई, तो जिसका जिस चीज़ का मुझे नहीं पता मैं उसको परसीव नहीं कर सकूंगा, ठीक है। या फिर उसके पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज डिफरेंट हैं, मेरी पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज डिफरेंट हैं, अगर मैं उसे कोई बात करूँ हो सकता है वो उसको एडवर्स तरीके से परसीव करे, वो टॉलरेंट ना हो उस बात पर, उसे समझने लगे कि इसने क्या कह दिया, वो उसकी परसीव करने में गलती हो जाए, और यहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग जनरेट होती है। तो मिसअंडरस्टैंडिंग जहाँ भी जनरेट होगी वो आपकी लाइफ के अंदर, रिलेशनशिप्स के अंदर, वो आपके स्टडीज़ के अंदर, तो वहाँ भी मसला आता है। यानी एक क्वेश्चन आया आपको कि व्हाट इज़ कम्युनिकेशन, ठीक है, आप में से परसीव, या फिर किसी घुमा फिरा के टीचर ने क्वेश्चन दे दिया कि राइट द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन इन योर ऑन वर्ड्स, ठीक है, जब आपने जो परसीव किया होगा आप तो वो लिख दोगे वहाँ पर, ठीक है, हो सकता है टीचर को ना पता हो उस चीज़ का, कोई इस तरह की टर्मिनोलॉजी हो, या टीचर ने कोई इस तरह की वर्ड यूज़ कर दिया हो अपने क्वेश्चन के अंदर जो कि आप परसीव नहीं कर सके, तो उधर प्रॉब्लम जनरेट होता है। तो कमिंग स्पेसिफिकली टू द मार्शल्स पॉइंट ऑफ व्यू, कम्युनिकेशन क्यों नेसेसरी है, क्योंकि ये एक्सक्लूसिवली मार्शल्स और QRF के लिए, QRF ने भी आगे फील्ड में जाके काम करना है, लोगों की हेल्प करनी है, क्योंकि रिस्पॉन्स फोर्स ने अपना काम करना है, वो भी एंड पे जाके इंशाल्लाह वो भी एक बताया जाएगा QRF का क्या काम है। तो मार्शल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके QRF के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि रिस्पॉन्स फोर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों नेसेसरी है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन इसलिए नेसेसरी है क्योंकि हमारा जो इंटरेक्शन है वो लोगों के साथ ज़्यादा है, ठीक है। अगर हम वहीं पे लोगों की बात नहीं सुनेंगे, यानी मैं इधर बात कर रहा हूँ आपके साथ, ठीक है, आपके साथ एक बंदा अगला बात कह रहा है और आप दूसरी साइड पर देख रहे हैं, आप उसको सुन ही नहीं रहे, आप उसको सुनना चाह ही नहीं रहे, आप उसकी बात को, यू आर नॉट हीडिंग टू व्हाट ही और शी इज सेइंग, ठीक है, तो आपको समझ लगेगी कि अगले बंदे ने क्या कहा, और अपनी तरफ से कोई भी आप इम्पल्सिवली या टैसिटली आप कोई भी बात कर देंगे अगले बंदे को, तो अगला बंदा उससे गुस्से में आ सकता है, तैश में आ सकता है, या वो आप उसे कोई बात कर रहे हो आपकी बात सुन नहीं रहा, और अक्सर इस तरह हमने देखा है कि अगला बंदा बात सुन नहीं रहा होता। तो सबसे बेस्ट सोल्यूशन यहाँ पर क्या आएगा, बेस्ट सोल्यूशन ये है कि यहाँ तो अगला बंदा आपसे बात करो तो आप उसे सुन लें, और अगला बंदा अगर आपकी बात नहीं सुन रहा, उसका मुँह साइड पर है, तो कॉलमली बिल्कुल प्यार मोहब्बत के साथ, कोई इसमें ऐसी बात नहीं है, आप उस बंदे की अटेंशन अपनी तरफ करें, उसे कहें एक्सक्यूज़ मी सर, एक्सक्यूज़ मी मैम, या जिस तरह भी आपने उसे बुलाना है अगले बंदे को, आप उसे बुलाएं और उन्हें कहें कि सर ये मसला है, जब उनकी अटेंशन आपकी तरफ हो जाएगा, अटेंशन नहीं है तो आपको बात करने की ज़रूरत नहीं है उस जगह पे, आपने उनकी अटेंशन अपनी तरफ, अटेंशन ग्रैब करना आपका काम है, ठीक है। और उसके लिए सबसे लाजमी यही है कि आप उनके लेवल पर जाकर बात कर रहे हैं, अगर अगला बंदा अगर आपको लग रहा है कि वो एक फॉरेन डेलीगेट है, तो आप उससे, फॉरेन डेलीगेट है अगर उसे इंग्लिश आती है तो ट्राई टू कम्युनिकेट इन इंग्लिश, और अगर लैंग्वेज आती होगी
तो इवेंचुअली अगर आपको लैंग्वेज आती है तो डू स्पीक दैट लैंग्वेज. इट विल नॉट ओनली इम्प्रेस द डेलीगेट बट ऑल्सो हाईलाइट द सिग्निफिकेंस ऑफ द वैल्यू ऑफ लैंग्वेज जो आपको आती है. आपको खुद इस चीज़ में बहुत खुशी महसूस होगी, मैंने किसी के साथ कम्युनिकेट किया उसकी अपनी लैंग्वेज के अंदर, और आपके इंस्टीट्यूशन का नाम भी जो है वो हाईलाइट होगा इस चीज़ के अंदर प्रॉली. तो एक चीज़ ये आ गई, ठीक है. उसके बाद जो अगली चीज़ इसके अंदर डेवलप करते हैं हम, ये कि हमें गुस्सा बहुत जल्दी आया तो उसके ऊपर भी एक सेशन प्रॉपर एंगर मैनेजमेंट के ऊपर, वो भी अक्सर परसीव करने में गलती होती है. हमने कभी कभी भी किसी भी जगह पे किसी भी इवेंट के ऊपर किसी भी चीज़ से बंदे से कम्युनिकेट करते हुए हमने अपने ओपिनियन को ड्राइव नहीं करना वहाँ पे कि हमें क्या लग रहा है, हम क्या परसीव कर रहे हैं. हमने अगले बंदे की बात को समझना है, ठीक है. हमने एक टैसिडली रिस्पॉन्स नहीं दे देना अगले बंदे को, एक इम्पल्सिवली रिस्पॉन्स, टैसिडली सॉरी नहीं, इम्पल्सिवली रिस्पॉन्स नहीं दे देना अगले बंदे को. आपने क्या इम्पल्सिवली उसके साथ रिएक्ट कर गए हो, आपने बात सुनी नहीं है, आपने बात परसीव की नहीं ठीक तरह, उसने बात आपसे गंदम की है और आपसे जवाब चने का दे रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपने परसीव गंदम को चना किया. तो आपने इस तरह की किसी भी चीज़ से जो है आपने स्टेप बैक रहना है, आपने ट्राई करना है कि इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम जनरेट ना हो. साइकोलॉजिकली आप प्रेजेंट हो, आपका एटीट्यूड कोई किसी किस्म का ना हो. अगर आपके पास सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, आपका सिक्योरिटी आपके ज़िम्मे है, इस तरह का कोई भी है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि यू आर समवन हु कांट बी रीच, और यहाँ फिर कोई भी आपको बुला नहीं सकता. यू आर रीचेबल, यू आर एक्सेसिबल. आप बेसिकली ब्रिज का काम कर रहे हो बिटवीन यूनिवर्सिटी एंड स्टूडेंट्स. आप एक ब्रिज हो उनके दरमियान में, उनके कम्युनिकेशन के लिए, किसी भी किस्म के डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए. और जब वो ब्रिज ही कई बैरियर्स क्रिएट कर देगा तो वो ब्रिज इवेंचुअली जो है वो ब्रिज फिर वो एक एसिमेट्रिकल सा ब्रिज बन जाएगा, जो कि दैट ब्रिज वुड ऑलवेज बी हैंगिंग, ठीक है. वो ऑलवेज हैंग कर रहा होगा ब्रिज, और वो आपको समझ नहीं लगेगी कि बात क्या हो रही है, बस आप इम्पल्सिव डिसीजन लोगे, इम्पल्सिवली रिएक्ट करोगे. इसका लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस रिपरकशंस क्या होते हैं कि आपका जो जितना भी सिनेरियो होता है प्रोफेशनल लाइफ के अंदर, प्रोफेशनल लाइफ के अंदर भी आपके कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो फिर ग्रूम नहीं हुए होते, तो उसका इवेंचुअली रिपरकशन ये होता है कि आप कहीं भी सक्सेसफुली कम्युनिकेट नहीं कर सकते अपने ना सीईओ के साथ, ना अपने कॉलीग्स के साथ, ना क्लाइंट के साथ, या फिर आप पब्लिक के साथ डीलिंग कर रहे हैं कहीं पर भी. कम्युनिकेशन एक नेसेसरी टूल है किसी भी बंदे से बात करने के लिए. अगर मैं यहाँ पे टर्किश में बात करना शुरू कर दूँ, यहाँ मैं चाइनीज़ में बात करना शुरू कर दूँ, मैं फ्रांसिक में बात करना शुरू कर दूँ, तो आधे लोगों को समझने लगेगी यहाँ पे. यहाँ पे मैं अगर बिल्कुल निटिग्रिटीज़ में चला जाऊँ कम्युनिकेशन की, मैथ कम्युनिकेशन की, तो जो मैथ कम्युनिकेशन के नहीं है उन्हें इवेंचुअली समझने लगेगी, जिन्होंने पढ़ा नहीं हुआ इस चीज़ को. तो आपने ट्राई करना है कि आप कॉलमली अगले बंदे को देख के फिर कम्युनिकेट करें. आप पहले सुने फिर बोलें. सुनना एक बहुत ज़रूरी चीज़ है, ज़रूरी टूल है. आप इसे टूल ले लें कि कम्युनिकेशन एक पूरा एक मशीन है और उसके डिफरेंट टूल्स हैं. उसमें बोलना टूल है, उसके अंदर आपका क्या कहते हैं, आपका सुनना एक टूल है जो कि उस एक बॉक्स के अंदर है पूरे, ठीक है. और उसके अंदर से आपका चैनल निकालने, उसके अंदर जो अननेसेसरी हैं वो आपके बैरियर्स हैं. आप उन बैरियर्स को निकाल के बाहर फेंकना और अगले बंदे के लेवल पे आके बात करनी है उसके साथ, ठीक है. लेवल से मुराद मेरा बिल्कुल ये नहीं है कि अगर कोई बंदा आपसे क्या कहते हैं कोई गलत लैंग्वेज यूज़ कर रहा है, अब्यूजिव लैंग्वेज का, तो आप उसे अब्यूज़ करने लग जाएं. इसका मतलब ये है कि आपने उसके मेंटल लेवल पर जाना है, उसके मेंटल लेवल पर जाकर बात करनी है उसके साथ. अगर आप गालियाँ निकाल रहे हो तो आप गाल नहीं, उसको रिप्लाई करें, ठीक है. आप उसको आराम से भी कोई बात कर सकते हैं, लाजमी नहीं है कि गाली के बदले गाली निकाली जाए, ठीक है. अगर इफ़ समवन इज स्टूपिंग दैट लो, दैट डजंट मीन दैट यू स्टूप योरसेल्फ टू दैट लेवल. आपने अगले बंदे के साथ नहीं गिर जाना, आपने अपने लेवल को मेंटेन रखना है, ठीक है. इवेंचुअली हम जो है यहाँ पे आप लोगों को ट्रेन कर रहे हैं, ग्रूम कर रहे हैं फॉर योर प्रोफेशनल लाइफ, आप प्रोफेशनली ग्रूम हो सकें. ये एक वेबिनार सीरीज भी 3 दिन की इसीलिए है. सबसे पहले चीज़ कम्युनिकेशन यहाँ पे इसलिए रखेगी ताकि आप लोग आगे आने वाले सेशन भी अच्छे तरीके से सुन सकें, ठीक है. तो कम्युनिकेशन का ये सारा प्रोसेस था, ठीक है. तो अब मैं आपको इफेक्टिव कम्युनिकेशन के कुछ बता देता हूँ. सो इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए कम्युनिकेट सबसे पहला टिप है कि कम्युनिकेट रिलेंटलेसली. आप कम्युनिकेट करें अगले बंदे के साथ बगैर किसी झिझक के, बगैर किसी हेजिटेशन के, ठीक है. बगैर किसी मतलब अगर आपको किसी किस्म की आपको कम्युनिकेट करने के लिए अगले बंदे के साथ अपने जो एक चीज़ जो आपको होल्ड बैक कर रही है, वो बेशक आपको शर्म आ रही है, बेशक आप जो है अगले में से डर रहे हैं, आपको वो चीज़ साइड पर रखनी पड़ेगी, ठीक है. सिंप्लीफाई एंड बी डायरेक्ट.
अपनी बात को सिंपलीफाई करें, अपनी बात को आसान अल्फाज में कम्युनिकेट करें और डायरेक्ट रहें, टू द पॉइंट बात करें, रिलेवेंट बात ना करें, क्योंकि आजकल हर कोई जो है वो बिजी है, किसी को नहीं पता। एडवर्टाइजिंग के अंदर भी हम देखते हैं जो बात की जाती है, जो इफेक्टिव एडवर्टाइजमेंट है उसके अंदर क्या होता है, वो बड़ी डायरेक्ट होती है, वो डायरेक्ट हिट करती है जाके आपको, और बड़े सिंपल अल्फाज के अंदर होती है। तो हमने यही चीज़ करनी है, अपने सिंपलीफाई करना है अपनी लैंग्वेज को कम्युनिकेशन के लिए, और डायरेक्ट रहना है। और लिसन, लिसनिंग मैं बार बार कहूँगा, लिसनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिसनिंग इज़ टू मच इंपॉर्टेंट कि आपको इस चीज़ का आइडिया ही नहीं है कि एक दूसरे अगले बंदे को सुनना कितना इंपॉर्टेंट है। आप अगले बंदे को सुने, अगले बंदे का इनपुट लें, आपने एक बात किया उससे कहें आपको क्या ओपिनियन इसके ऊपर बताएं, आप बताएं इसके बारे में क्या आप कहना चाहेंगे। तो आप ये सारी चीज़ों को व्यू में रखें, फिर अगले बंदे के साथ बात करें, अगले बंदे को सुने, इलस्ट्रेट थ्रू स्टोरीज। अगले बंदे को समझ नहीं लग रही तो एक स्टोरी की शक्ल में उसे बताएं, ठीक है। हमने देखा है कि बचपन में हमें कोई भी चीज़ सिखाने के लिए स्टोरीज बनाई जाती थी, ठीक है, स्टोरीज बताई जाती थी। हमने ये भी, हमें काफ़ी ज़्यादा मोरल के साथ स्टोरीज सुनाई जाती थी, ठीक है, ग्रीड इज कर्स, अ फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इन डीड, इस तरह करके ना। तो एंड में हमें एक मैसेज दिया जा रहा था और एक स्टोरी के जरिए होता तो हमें याद रहता था, हमें अभी तक याद है कि वो प्यासा कौवा था, उसने एफर्ट की, ठीक है, या फिर ग्रीड इज कर्स की हमें स्टोरीज याद होंगी, हमें ट्राई ट्राई अगेन की याद होंगी स्टोरीज, ठीक है। तो ये सारा कुछ हमें इवेंचुअली एंड में मैसेज जो है हमारे साथ जनरेट किया जाता है कॉन्फिडेंस के लिए। ओके, क्वेश्चन को एंड में इंटरटेन करेंगे क्वेश्चन को इंशाल्लाह। सो अफर्म विद एक्शंस, कि अपने एक्शंस को जो है अपनी बात के साथ मैच करें। अगर अगले बंदे को आप वॉक द टॉक, अगर आप कोई बात कर रहे हैं और अगर से आप रिएक्ट किसी और तरह कर रहे हैं तो इवेंचुअली वो चीज़ जो है वो एक ठीक नहीं है। आप अगले बंदे ने आपको कहा है कि मुझे अंदर एंटर होने दे, उसने आपको पास भी दिखा दिया, ठीक है, तो अगर आप फिर भी आपको ये ऑर्डर्स हैं और आप फिर भी उस बंदे को अंदर एंटर नहीं होने दे रहे, या अगर आप, तो एक तो आप रूल्स को ब्रीच कर रहे हैं, ठीक है, एक तो ये एथिकली रॉन्ग है, और तीसरी चीज़ ये है कि आप जो है जो आपको एक्शन करने का कहा गया आप उससे तो फर्म नहीं कर रहे, ठीक है, या अगले बंदे के साथ कम्युनिकेट करते हुए इधर उधर देख रहे हैं, ठीक है, तो ये भी एक ऐसी चीज़ नहीं होती, ठीक है। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए ये पांच चीज़ें हैं जो आपको बड़ी नेसेसरी चाहिए ना, आपने कम्युनिकेशन के लिए अपने अंदर बिल्ड करनी है। ये आप समझ लें कि इसके बगैर आपका सर्वाइवल मुश्किल है दुनिया के अंदर, प्रोफेशनल लाइफ के अंदर। अगर आप प्रोफेशनली सक्सीड करना चाहते हैं तो आपके लिए ये ज़रूरी है, नेसेसरी है। आप लगा लें कि अपनी ये इसको एक बांध लें अपने साथ इस चीज़ को, कि अगर आपने कम्युनिकेट करना सीख लिया तो आप कहीं भी सक्सेसफुली कोई भी चीज़ अचीव कर सकते हैं, ठीक है। कम्युनिकेशन के अंदर अगेन आपकी स्टडीज़ भी आ सकती हैं, आपकी टीचर के साथ कम्युनिकेशन है, आप टीचर की बातों को प्रसीव कर रहे हैं, आपकी बुक्स हैं, आपकी राइटिंग है, ठीक है, आपने इफेक्टिव उन चीज़ों को करना है। राइटिंग स्किल्स जो है वो एक अलग टॉपिक है बिल्कुल, लेकिन अपनी राइटिंग को भी आपने उसी तरह, अगर देखें मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ, ठीक है, और मेरे अगर अल्फाज ही कुछ इस तरह के होंगे जो आप लोगों को समझ ही नहीं आ रहे, मैंने पीछे यूज़ किए होंगे अल्फाज, आई नो दैट, क्योंकि मेरी आदत बन गई हुई है वो, ठीक है, लेकिन अगर मैं उर्दू में बात कर रहा हूँ और मैं उर्दू में कोई इस तरह के मुश्किल शकील किस्म की उर्दू यूज़ करना शुरू कर दूँ तो उससे क्या, उसका क्या इफेक्ट जाएगा आप लोगों के, नेगेटिव इफेक्ट क्या जाएगा, आप लोगों को समझ नहीं लगेगी। तो कम्युनिकेशन के लिए एक चीज़ ये भी लाजमी है कि आप अपनी वर्ड बैंक को बिल्ड करें अपने, ठीक है, क्या आपके पास वर्ड्स बहुत ज़्यादा हैं कम्युनिकेट करने के लिए, आपके पास हर चीज़ का वर्ड हो, आपको पता हो कि मैंने इस चीज़ के लिए ये वर्ड बोलना है, ठीक है। उसके लिए आपको रीडिंग करनी पड़ेगी इवेंचुअली, कम्युनिकेशन के लिए आपको थोड़ी एफर्ट भी पुट करनी पड़ेगी, आपको रीडिंग करनी पड़ेगी, ठीक है, रीडिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद आपको रीडिंग के अंदर जो वर्ड सीखेंगे उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, आपको सुनना पड़ेगा अगले बंदों को, जो लैंग्वेज एक्सपर्ट्स हैं उन्हें सुनना पड़ेगा, टीचर्स को सुनना पड़ेगा। आप बिजनेस वाले हैं, जब तक अपने बिजनेस के टीचर्स को नहीं सुनेंगे उनको क्या पता रहेगा प्रॉफिट क्या है लॉस क्या है, उनको प्रॉफिट लॉस समझ लग जाएगा लेकिन उसके अंदर क्या आता है, उसके अंदर की चीज़ें आती हैं वो तो पता नहीं लगेगा। अब एडवर्टाइजिंग के हैं, बिजनेस के हैं, उनको आइडिया मॉडल पढ़ाया जाएगा तो अगर उन्हें पता ही नहीं होगा कि व्हाट ए स्टैंड्स फॉर, व्हाट आई स्टैंड्स फॉर, व्हाट डी स्टैंड्स फॉर, तो उन्हें पता नहीं होगा, ठीक है। ये कुछ बाकी सारे रिलेट कर सकते हैं जो भी इधर हैं, अगर न्यूट्रिशन के हैं तो न्यूट्रिशन की कोई टर्मिनोलॉजी जिसके टीचर बोल रहे हैं उन्हें आइडिया ही नहीं है उस चीज़ का, उन्हें पढ़ा ही नहीं है उस चीज़ को, उन्होंने होमवर्क ही नहीं अपना किया तो उन्हें कोई आइडिया नहीं होगा उस चीज़ का। इसी तरह आर्किटेक्चर, इसी तरह आपका मैथ्स, इसी तरह आपके इट प्रिवेल्स एवरी करिकुलम, एवरी डिपार्टमेंट, ठीक है। तो कम्युनिकेशन आपका बेसिकली, आपने प्रोसेस को जान लिया, ठीक है, आपने देख लिया कि बैरियर्स क्या क्या हैं, इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है। अब एक कम्युनिकेशन पे क्वेश्चन को साथ साथ इंटरटेन कर लेते हैं। अब एक आया है सर कॉन्फिडेंस के लिए भी बताएं। अच्छा, कॉन्फिडेंस के लिए बेसिकली फिर वही बात है कि आपको अपनी बात का पता हो, बात क्या करने लगे हो। सबसे पहली चीज़ ये अपने माइंड में क्लैरिटी लाएं कि मैंने बात करनी है,
जब आप अपने माइंड में क्लैरिटी ले आएंगे, मैंने बात करनी है, अगर आप किसी पब्लिक के सामने बात करना चाह रहे हैं तो उसके पहले प्रैक्टिस कर लें, ठीक है। अगर आप किसी इंडिविजुअल से ही बात करना चाह रहे हैं तो इसमें कोई हार्म नहीं है कि आप घर से प्रैक्टिस करके जाएं। आप प्रैक्टिस करके जाएंगे, अपने सामने किस तरह बात करनी है, अपने आप को उस तरह आप सूटेबल बना के जाएंगे, मैंने इससे ये बात करनी है तो मैंने इससे किस तरह कम्युनिकेट करना है। कॉन्फिडेंस के लिए फिर आपका ड्रेसिंग भी बहुत नेसेसरी है, अगले बंदे से आप बात करते हुए, अगर आप अनटाइडी हैं, आपका आपने चीज़ें आपने साफ सुथरे कपड़े नहीं पहने हुए, ठीक है, तो उसका इफेक्ट किया जाता है अगले बंदे के ऊपर, कि अगले बंदे को आपकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होता और आपको खुद भी अंदर अपने अंदर कॉन्फिडेंस को लैप्स हो जाता है, ठीक है। आपको समझ नहीं लगती किसी चीज़ की, आपको अगला बंदा आपकी तरफ देखेगा ही नहीं, अगला बंदा आपकी तरफ देखना ही नहीं पसंद करेगा, तो आप उसको बात किस तरह करें, आपका कॉन्फिडेंस तो वहीं पर गिर गया। फिर सेकेंड चीज़ ये कि अगर आप एक बंदे से बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आपने साइडों वाली बातों को जो है उस पर उनको गौर नहीं करना आपने, ठीक है। एक बंदे से बात करें तो अपनी अटेंशन उस तरफ रखें। सेम गोज़ फॉर पब्लिक स्पीकिंग, जब आप पूरी ऑडियंस से बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आप पब्लिक स्पीकिंग के जिसकी आंखों में आंखें डाल के उस टाइम देख रहे हैं, आप सिर्फ उस बंदे की तरफ अपना फोकस रखें। आपने ये नहीं करना कि आपने आसपास बैठे वालों की आवाज़ों को पे फोकस करने लग जाना है। सेम गोज़ फॉर प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन दे रहे हैं आप, पूरी क्लास से कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो आपने कम्युनिकेट करते हुए टीचर के साथ आपके इंटरेक्शन, सिर्फ टीचर के साथ इंटरेक्शन रखे, बाकियों को बोलने दें उस टाइम, आप बता दें, क्वेश्चन आंसर एंड में एंटरटेन किए जाएंगे। और कॉन्फिडेंस के लिए एक बात यह भी है कि प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा बोलने की प्रैक्टिस करें। जब तक आपको बोलना ही नहीं आएगा, जब तक वर्ड ही नहीं होंगे आपके पास, जब आपको पता ही नहीं होगा कम्युनिकेट किस तरह करना है, जब तक आपकी प्रैक्टिस ही नहीं होगी बोलने की, तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं बिल्ड होगा। प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट, ठीक है। प्रैक्टिस हर चीज़ की प्रैक्टिस है, राइटिंग की प्रैक्टिस है, कोई स्पोर्ट्स खेलना है उसकी प्रैक्टिस है, आपने बोलना है उसकी प्रैक्टिस, कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है उसकी प्रैक्टिस है। कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए ये भी है कि आपने जो है अपने दिमाग के अंदर कोई भी फितूर है कि मैं इनफीरियर हूँ, मैं इस बंदे से कम हूँ, मुझे नहीं आती ये चीज़, इस चीज़ को भी निकाल दें अपने दिमाग से, ठीक है। कि आप नोबडी इज़ परफेक्ट, ठीक है, कोई भी परफेक्ट नहीं है, मैं भी परफेक्ट नहीं हूँ, इधर जो भी बैठा है कोई भी परफेक्ट नहीं, कोई क्लेम नहीं कर सकता कि मेरे पास दुनिया का सारा नॉलेज है, मैं परफेक्ट हूँ, ठीक है। लेकिन हर कोई, मैं अपनी बात कर रहा हूँ क्यों, मैंने दिमाग से ये निकाल दिया हुआ है, ये चीज़ मैंने निकाल दी हुई है अपने दिमाग से कि आप लोगों के साथ बात करते, मैं ये चीज़ दिमाग से निकाल के आया था कि अगर आप लोगों को मेरी बात जो है वो मैंने प्रॉपरली कम्युनिकेट करनी है, ठीक है, और आपके क्वेश्चन को आंसर करना है, और ये बात मैंने निकाल दी दिमाग से कि अगर आप लोगों की तरफ से मुझे कोई बैकलैश भी फेस करना पड़ता है, ठीक है, अगर आप लोगों को बुरा लगता है, मेरी कोई बात हार्म करती है, उसको मैं बाद में अपॉलोजी तो कर लूँगा, लेकिन बात करते हुए मैं उस चीज़ को एंटरटेन नहीं करूँगा, बात करते हुए मैं आपको सिंपली जो है मैं आपकी बात को इग्नोर कर दूंगा, ठीक है। अब आपने दिमाग से डर निकाल के आया हूँ मैं कि नहीं, आपने दिमाग से इस चीज़ का डर निकाल देना कि मैं ये सोच के नहीं आया कि आप लोग जो है मेरे से बहुत सुपीरियर हैं, मैं ये चीज़ नहीं सोच के आया। अगर मैं यहाँ पे मैं अगर आपको सेशन दे रहा हूँ तो यानी मैं सेशन दे रहा हूँ, मैं आप लोगों से ना सुपीरियर हूँ ना इन्फीरियर हूँ, ठीक है, मैं बस अपने दिमाग आपकी क्लैरिटी हर चीज़ में लाजमी है, कम्युनिकेशन में क्लैरिटी, आपके लाइफ गोल्स में क्लैरिटी, आपके रिलेशनशिप्स में क्लैरिटी, आप कोई भी चीज़ से किसी कम्युनिकेट कर रहे हैं उसमें क्लैरिटी, क्लैरिटी बहुत लाजमी है। क्लैरिटी लेके आए अपनी लाइफ के अंदर भी, अपनी बातचीत के अंदर भी, ठीक है। तो उसके बाद व्हाट काइंड ऑफ चैलेंजेस वी फेस ड्यूरिंग कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन के अंदर आपके जो चैलेंजेस हैं वो सेवरल किस्म के। सबसे पहला चैलेंज तो आपके पास गया आ सकता है कि आपको आइडिया नहीं है कि आप बात क्या करने लगे, आपको साइकोलॉजिकल आप अवेयर नहीं हो, उस जगह प्रेजेंट नहीं हो, ठीक है। उसके बाद जो बैरियर्स और चैलेंजेस ऑलमोस्ट जो है वो सेम है, ठीक है। इसके अंदर फिर ये भी है कल्चरल बैरियर, मैंने शायद नहीं बताया कल्चरल बैरियर है, ठीक है, कि कल्चरली हम एक दूसरे को जो है वो अगर पसंद नहीं करते, कल्चरली हमारे दरमियान उस तरह का ब्रिज जो है वो नहीं है, तो वो कल्चरली हमें फिर बैरियर वहाँ पर भी एक फेस करना पड़ेगा, ठीक है। हमें कल्चरली भी अपने आप को ऑप्ट करना पड़ेगा। कम्युनिकेशन करते हुए हमें ये चीज़ तो हमें ये सोचना ही नहीं है कि अगला बंदा वही बात के इनफीरियर है सुपीरियर है, किसी किस्म का डर दिमाग से निकालना है। चैलेंजेस आपको ये आ सकते हैं कि आपके कम्युनिकेशन के दौरान कोई आपको इंटरफेयर कर रहा है बार बार, इंटरफेयर करते हुए फिर वही है कि आप उस बंदे की बात को इग्नोर कर रहे हैं और जिस बंदे से बात कर रहे हैं उस बंदे की बात पर फोकस रखें, उस बंदे की बात पर बिल्कुल अपने दिमाग उधर रखें और आपको पता होगा अगला बंदा बात क्या कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह आप अगले बंदे के साथ इफेक्टिवली कम्युनिकेट कर सकते हैं। So, any more question on communication? Okay, I guess not. Let's quickly move towards the leadership. Leadership pe ek chota sa hi hoga. Okay, so is it visible? Ye sabko nazar aa raha? Yes, nazar aa raha. Yes, visible. Ji Ahmed.
सर अस्सलाम वालेकुम सर, मैं बात करना चाह रहा था, आप इसको कम्युनिकेशन की जिस तरह बात करते हैं ये टू वेज होती है, तो जिस तरह अगर हम किसी जिस बंदे से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो वो अगर इंटरप्ट करता है तो उसकी सिनेरियो में किस तरह फिर उसने कोई इंटरप्शन देता है बीच में हमारी कम्युनिकेशन के दौरान? तो देखो ये चीज़ ना इंटरव्यू के अंदर भी सिखाई जाती है, इंटरव्यू की तैयारी करते हुए भी, कि इंटरव्यू के अंदर ना इस तरह के सिनेरियो बहुत जनरेट होते हैं। अगर अगले बंदे से बात करो, अगला बंदा आपको काट देता है, ठीक है, आप अगले बंदे की बात सुन लो, ठीक है, अगले बंदे की बात सुन के बड़ा कॉलमली पहले अपनी बात कंप्लीट करो, पहले उसे कह दो कि आई विल कम टू योर पॉइंट, ठीक है, पहले अपनी बात कंप्लीट करो, फिर उसके साथ उसके दूसरी साइड पे बात करो, दूसरी बात उसके साथ करो। अगर वो आपकी बात सुनना ही नहीं चाह रहा है, यानी उसका मतलब ये है कि वो ही और शी इज नॉट सीरियसली इनटू दैट कम्युनिकेशन, ठीक है। अगर वो बार बार आपको इंटरप्ट करे तो उसका एक वाजह मतलब ये है कि कम्युनिकेशन वो आपके साथ कम्युनिकेशन चैनल जो है वो एक बनाना ही नहीं चाह रहा, क्योंकि कम्युनिकेशन टू वे आपने खुद ही कहा, तो अगले बंदे की विलिंगनेस भी लाजमी है, ठीक है। यहाँ पे हम स्पीच की बात नहीं कर रहे, हम स्पीच का भी कोई सेशन रख देंगे, अगले बंदे की अटेंशन किस तरह ग्रैब करनी है वो भी हम किसी दिन सेशन रख लेंगे स्पीच के ऊपर भी। इसके अंदर बेसिक यही होता है कि अगले बंदे को कॉलमली या बड़ा आराम से आप उसकी बात सुन लो, चुप हो जाओ, ठीक है। अगर आपने इफेक्टिव कम्युनिकेटर बनना है, अगले बंदे की बात सुन लो, लिस्ट, अगर आप बंदे को अगले बंदे को अच्छी तरह सुनोगे ना तो अगला बंदा भी आपको सुनेगा। ये हो नहीं सकता अगला बंदा ना सुने, अगला बंदे को पता लग जाएगा कि बंदा एथिक्स का पता है सब बोलने के, इसको सुनने के, वो आपकी बात को जरूरी सुनेगा, लाजमी सुनेगा, इसमें कोई सेकंड थॉट नहीं है कि बात को ना सुने। या फिर आप उसकी बात कंप्लीट होने दो, फिर उससे कहो कि सर आई विल कम टू द पॉइंट, लेकिन मेरी बात ये है, अपनी बात कंप्लीट करो, सर नाउ कमिंग टुवर्ड्स योर पॉइंट, फिर उधर से उसकी बात को ऐड कर लो, ठीक है। उस बात को इग्नोर नहीं करना आपने, अगला बंदा उससे गुस्से में भी आ सकता है। सो आपके क्वेश्चन का आंसर इस टाइम यही है, बाकी स्पीच के अंदर ये चीज़ आ सकती है कि अगले बंदे की टेंशन को किस तरह आप दम तरफ रखना, ठीक है। सो कम्युनिकेशन पे अब जो क्वेश्चन है वो एंड में बिल्कुल। सो लीडरशिप, सो जॉन एफ कैनेडी प्रेजिडेंट रहा है US का, लीडरशिप एंड लर्निंग आर इंडिस्पेंसिबल टू ईच अदर। लीडरशिप को मैं दोबारा लर्निंग के साथ अटैच करके इससे लेके आया हूँ कि लर्निंग एक पेरेनियल, एक कॉन्टीन्यूस, एक हमेशा सदा रहने वाला एक प्रोसेस है जो कि ज़िंदगी भर हमारे साथ रहेगा। लर्निंग कहीं नहीं जा सकती, और एक इफेक्टिव लीडर के लिए, एक अच्छे लीडर के लिए टू बी वेल अवेयर, टू बी अ लर्न पर्सनैलिटी, एक होना बहुत लाजमी है इस चीज़, उसकी पर्सनैलिटी एक लर्न पर्सनैलिटी हो, क्योंकि लीडरशिप और लर्निंग आपस में स्टिच्ड हैं, बाइंड हैं। अगर ये बॉन्ड, अगर आप एक चीज़ को भी, अगर आप लर्निंग को साइड पे कर रहे हो तो लीडर अकेला कुछ भी नहीं है, लीडर को पता ही नहीं होगा कि उसने उस एक चीज़ का आइडिया ही नहीं होगा, अपनी बात किस तरह कन्वे करेगा। वो कम्युनिकेशन करने के लिए ही आप कम्युनिकेशन का स्टेप इसलिए आपको पहले बताए हैं कि आप एक इफेक्टिव लीडरशिप लीडर भी बन सको, तभी कि आप एक अच्छे कम्युनिकेटर भी हो। आप देखते हो कि फॉर एग्जाम्पल आप ले लेते हो, लेट्स कम, एक है तो कॉन्ट्रोवर्शियल पर्सनैलिटी लेकिन हिटलर, ठीक है। हिटलर के पास नॉलेज था, हिटलर को मैनिपुलेट करना आता था, उसको बोलना आता, उसको कम्युनिकेट करना आता, उसके स्पीच पावर अच्छे थे, उसने पूरे के पूरे जर्मनी को अपने इन्फ्लुएंस के अंदर ले आया। वो सेम गोज फॉर इमरान खान, सेम गोज फॉर डोनाल्ड ट्रंप, बेशक उसने बड़ी इनसेन बातें की, बेशक जिस तरह की मर्जी बातें की, ठीक है, वो एक पॉलिटिक्स के अंदर एक अलहदा टर्म है इन चीज़ों के लिए, लेकिन उनको स्पीच करने का आइडिया था, उनके स्पीच राइटर अच्छे थे, या उनको कम्युनिकेशन के वक्त वो किसी चीज़ के अपनी कम्युनिकेशन को एक प्रॉपर तरीके से लेके चलते थे, तो उन्होंने इन्फ्लुएंस किया लोगों को, ठीक है। आपका एक प्रेजिडेंट, US के प्रेजिडेंट एसन हॉवर है, वो भी एक अच्छा ओरेटर था। वुड्रो विल्सन है, वो भी एक अच्छा ओरेटर था। ऑरेटर मतलब जो स्पीच करते हैं, जिनको बोलना आता है। तो यानी आप देखते हैं कि पास्ट में जितने भी लीडर गए हैं वो उन्हें अच्छा बोलना आता था, ठीक है, तो वो जो है उस वजह से एक लीडरशिप की पोजीशंस पे जा सके हैं वो, ठीक है। अब लीडर कौन होता है, ठीक है, लीडर का पहला ट्रेट ये है कि वो दरमियान में आने वाले जितने ऑब्स्टेकल्स हैं ना जर्नी के, वो खुद साइड पर करता है। वो अगले बंदे को नहीं कहता कि जाओ जाके साइड पर करो, वो अपनी लाइफ को, खुद लाइफ के गोल्स, अपने सारा को जो एक वे है ना, उसको एक बिल्कुल साफ कर देता है वे को, अपने विजन से, अपने माइंड की क्लैरिटी से, अपने इफेक्टिव कम्युनिकेशन से, वो हर चीज़ को जो है हर्ड से क्लियर करता है अपने पीछे आने वालों के लिए जो उसको फॉलो कर रहे हैं लीडर को, ठीक है, ताकि उनको जो हर्डल उसको फेस करनी पड़ी है वो उसके जो सब ऑर्डिनेट्स हैं या उसके साथ जो लोग हैं जिनको वो सिखा रहे हैं उनको फेस ना करनी पड़े, ठीक है। यानी अगर आप यहाँ पर बात लेते हैं कि अगर कोई इस तरह का इवेंट हो रहा है, ठीक है, और अगर आप देखते हैं जी कि मैं देखता हूँ कि जब सबको प्यास लगी हुई है, ठीक है, रियल लाइफ सिनेरियो हो गया ये ना, सबको प्यास लगी हुई है, तो मैं अकेला जाके पानी पीऊँ, रख दूँ और आप लोगों को पानी ना पीने दूँ, तो मैं क्या हुआ, या मैं लीडर तो नहीं ना हुआ, मैं तो यहाँ पे बॉस हुआ, ठीक है,
कि मैंने अपने लिए कर लिया जो करना था, आप लोगों के लिए कुछ भी नहीं किया। लीडर मैं तब बनूंगा जब मैं खुद पानी पीने से पहले आप लोगों को बता दूंगा कि पानी यहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ से आपने पानी पीना है, या आप लोगों के लिए पानी रख दिया है, या आप तक पानी फ्राहम कर दूंगा। मैं लीडर तब बनूंगा क्योंकि मैंने आप लोगों की केयर की। अब हर्डल के साथ क्या आ गया कि केयर की मैंने, ठीक है, आप लोगों की, मैंने आप लोगों की केयर की, आप लोगों के ख्याल रखा, मुझे पता था कि इन लोगों को इस टाइम इस चीज़ की ज़रूरत है। मेरा अटेंशन एक तरफ इवेंट की तरफ भी थी और एक आपकी तरफ भी थी, ठीक है। इसी तरह किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर बॉस जो है, अगर जो आपका जो CEO है, अगर वो लीडर नहीं बनेगा, बॉस बनेगा और बैठ के ऑर्डर देगा कि इसको जाके इधर से रिमूव करना है, आपने इधर को इस तरह करना है, अगर आपको करके नहीं दिखाएगा, ठीक है, और आपको उसको इंसेंटिवाइज भी नहीं करेगा आपको, ये ना वो आपकी केयर कह रहा है, ना वो आपके हर्डल्स दूर कह रहा है, तो इवेंचुअली वो बॉस बन गया और लीडर नहीं बना, ठीक है। अब उसके बाद तो हु नोज लीडर, लीडर सब जानता है सबको, ठीक है। अगर शाहजेब है, अहमद है, शाहजेब संधू है, ठीक है, या फिर इधर हमारी फीमेल में से है आमना है, या फिर समन है, कोई भी है, अगर मैं किसी को भी प्रॉपरली जानता नहीं हूँ, ठीक है, अगर मैं, मेरी ओरिएंटेशन नहीं है, मैं अपने किसी भी मेंबर को जानता नहीं हूँ, तो मैं एक अच्छा लीडर नहीं हूँ, मैं, क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि वो कौन है। एक अच्छा लीडर वो होता है जो अपने सारे सबऑर्डिनेट्स को जानता है, जैसे पता है कि ये बंदा जो है इसकी मेंटल कैपेसिटी क्या है, इसको किस तरह का काम देना है, इसे किस तरह का काम करवाना है, तो मैं तब लीडर नहीं बनूंगा। अगर मैं डायरेक्ट जाए काम दे दूँ और मुझे पता ही ना हो, ठीक है, एक तो मैं उसके लिए हर्डल्स भी क्रिएट कर रहा हूँ, मैं उसकी केयर भी नहीं कर रहा हूँ, मैं उसे जानता भी नहीं हूँ, ठीक है। जो फोर्थ ट्रेट है एक लीडर का, ठीक है, वो है कि वो हर एक को जो है यूनाइट रखता है, वो जो है सबको यानी अलग अलग डील नहीं करता, ठीक है, उसके लिए सबको डील करने का प्रोसीजर एक ही है। हायरार्की में डिफरेंस आ जाता है, ठीक है, कोई सीनियर है, कोई जूनियर है, वो आ जाता है, लेकिन सब यूनाइटेड है, ठीक है। ये नहीं है कि एक जूनियर के साथ किसी और तरह का बर्ताव, दूसरे जूनियर से किसी और तरह का बर्ताव है, ठीक है। फॉर द टाइम बीइंग हो सकता है टू पनिश दैट इंडिविजुअल, ताकि वो अपने माइंड में क्लैरिटी ला सके, ताकि अपनी बातों को कम्युनिकेट कर सके, फॉर द टाइम बीइंग हो सकता है, लेकिन उसके अलावा वो सारों को यूनाइट रखेगा, वो किसी को अलहदा नहीं होने देगा, सेग्रीगेशन की तरफ नहीं जाएगा, वो सबको एक बॉन्ड के अंदर बांध के रखेगा, उसने बांध के रखा होगा सारे लोगों को। अगर वहाँ से वो बॉन्ड को ज्यादा कर देगा तो यानी सारे स्कैटर में सारे अफरा तफरी का एक आलम बन जाएगा ना, कि कोई अपनी बात कर रहा है, कोई अपनी बात कर रहा है, एक यूनाइट नहीं है, एक बॉन्ड नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फिर एक लीडर जो है वो कम्युनिकेट भी नहीं कर सकता ठीक तरह, वो सबको ज्यादा बताना पड़ेगा। लेकिन जब सब यूनिटी में होंगे, सब एक आवाज़ पर बात सुनेंगे आपकी, ठीक है, तो आपकी बात भी अच्छी तरीके से कन्वे होगी। तो एक लीडर जो है सबको यूनाइट भी रखता है, और हु टीचेस, जो करके दिखाता है आपको, ठीक है। यानी अगर मैं आपको प्लेटून फॉर्मेशन सिखा रहा हूँ, या आपको इस तरह की मैं कोई चीज़ सिखा रहा हूँ, ठीक है, और मैं जनाब उधर खड़ा होकर बस कह रहा हूँ ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो, मैं बस आपको खड़ा होकर बता रहा हूँ, ऑर्डर दे रहा हूँ ना, तो ये मैं आपके साथ लीडरशिप लीडर नहीं बन रहा, मैं आपका, ये मैं आपका दोबारा बॉस बन रहा हूँ, आपको बस मैंने बता दिया है, ये कर लो तो कर लो। अच्छा टीचर वो है जो एक बंदे के, अच्छा टीचर, अच्छा लीडर वो है जो अगले बंदे के लेवल पर जाके उसके बूट पहन के अगले बंदे को बता रहा है कि आपने इस तरह एक्ट करना। हु ऑन्स, जो अपने सबऑर्डिनेट्स को ऑन करता है, अगर उसके सबऑर्डिनेट को मसला हुआ है तो वहाँ पर जाके खड़ा होगा वो कि जनाब ये आपके साथ इसका मसला है तो मेरे साथ भी मसला है आपका। इधर से फिर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग शुरू होती है कि सबऑर्डिनेट्स का आपके ऊपर क्या कहते हैं लीडर के साथ कॉन्फिडेंस जो है वो आपका स्टेबल होता है उसके साथ, ठीक है। तो ये कुछ हैं जो लीडर कौन होता है, ठीक है। इसके बाद हम आ जाते हैं अगली तरफ के एसेंशियल स्किल्स फॉर अ लीडर। अगेन कम्युनिकेशन इज द की, ठीक है। कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए लीडर की, आपको पता होना चाहिए अगले बंदे के बारे में, कैलिबर के अगले बंदे के बारे में, अगले बंदे के इंफॉर्मेशन के बारे में, अगले बंदे के, यानी अगर मैं यहाँ पे दोबारा कोई पॉलिटिक्स की बात करना शुरू करूँ, किसी का इंटरेस्ट नहीं है तो ये तो टोटली आउट ऑफ द वे ज़्यादा जाऊँगा मैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कोई किसी और तरीके से कोई बायोलॉजी की बात करना शुरू कर दूँ तो हो सकता है कंप्यूटर साइंस वालों को समझने लगे, ठीक है। तो कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन इज़ द की ऑलवेज। कम्युनिकेशन हमेशा की है आपकी कहीं भी सक्सेस के लिए। और एक लीडर एक अच्छा कम्युनिकेटर भी होता है, वो अपनी बात उसे करनी आती है, अपनी बात कन्वे करनी आती है। रिसेप्टिव टू चेंज, किसी किसी का भी चेंज है, तब्दीली आ रही है तो उस तब्दीली के साथ अपने आप को जो है वो चेंज करेगा, ठीक है। वो उसके आगे नहीं खड़ा हो जाएगा कि जनाब मैंने तो चेंज ही नहीं होना, मैं तो रिजिड रहना इस जगह पर। बेशक वो चेंज आपके अच्छे के लिए भी है, अच्छा बुरा भी पता होना चाहिए ना कि एक चेंज अच्छा भी होता है, एक चेंज बुरा भी होता है, तो अच्छे चेंज के साथ अपने आप को चेंज करना है आपने, ठीक है। कि अगर कोई आपके साथ क्या कहते हैं कोई एक नया स्किल आया है, कोई नई हम एक चीज़ ऐड करना चाह रहे हैं, कोई नई स्किल आपको सिखाना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले मैं खुद वो स्किल सीखूंगा, ठीक है।
अगर वो आप सारों के लिए लाजमी है और मेरे पर्सनल बायस उसके अंदर आ जाए, अगर मैं नहीं सीखना चाह रहा, तो इसका मतलब ये है कि मैं जो है आप लोगों के साथ भी इवेंचुअली जो है आप लोगों के साथ भी ज्यादती कर रहा हूँ उस जगह पे, ठीक है, कि मैं अपने अपने लिए सिर्फ आप लोगों को भी कुछ नहीं सिखा रहा, वो स्किल मैं खुद भी सीखूंगा डिस्पाइट ऑफ के मुझे उस चीज़ को पसंद नहीं है, मैं खुद सीखूंगा और आप लोगों को सिखाऊंगा, क्योंकि अगर मुझे पता होगा आप सबके लिए अच्छी है, ठीक है, मैं अपने पर्सनल बायस नहीं वहाँ पे लेके आऊँगा। लीडर हमेशा अपने जो सबऑर्डिनेट्स हैं उनको आगे रखता है, ठीक है, लीडर हमेशा उनको उन सारों को अपने साथ लेके चलता है, एम्पैथेटिक होता है बहुत ज़्यादा लीडर, ठीक है। सिंपथी और एम्पैथी में फ़र्क है, सिंपथी यानी अगले बंदे के साथ आप बस जो है सुन के बस आप जो है अगले बंदे को ये कह देते हो कि ठीक है अल्लाह बेहतर करे, या फिर गेट वेल सून, या फिर अगले बंदे को जी बस ठीक है इस तरह करके ना आम से अल्फाज यूज़ कर देते हो। एम्पैथी एक अलग चीज़ है। एम्पैथी में आप अगले बंदे के साथ बैठते हो, उसकी बात सुनते हो, ठीक है, फिर आप सोल्यूशन की तरफ जाते हो उसके साथ, ठीक है, कि बताओ इसको किस तरह हम सोल्यूशन क्या निकालें इसका, ठीक है। एम्पैथी तब आती है फिर आपके सबऑर्डिनेट उसका आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है। हमेशा एंड में लीडर का काम क्या है कि अपने अंदर कॉन्फिडेंस करवाए सारे उसके सबऑर्डिनेट्स का, कि उसके सबऑर्डिनेट्स लीडर के अंदर कॉन्फिडेंस रखें, ठीक है। इनोवेटर होता है, उसे पता होता है कि इनोवेशन चेंज किस तरह लेके आना है, अपना एक डिफरेंस किस तरह क्रिएट करना चाहिए इसके अंदर, आउट ऑफ द बॉक्स सोचता है, क्रिटिकल चीज़ों को सोचता है, क्रिटिकल चीज़ों को लेके चलता है, नेवर लूजेस द होप, हमेशा ऑप्टिमिस्टिक रहता है, सिल्वर लाइनिंग यानी जो एक अंधेरे में जो एक रोशनी की शमा जो है वो उसके सामने हमेशा रहती है, वो कभी होप नहीं लूज करता, ऑप्टिमिस्टिक रहता है, उसे पता है कि उसे इवेंचुअली पता है कि चीज़ों ने ठीक हो जाना है, वो कभी ये नहीं कहेगा यार ये तो हो ही नहीं सकता ना, मतलब ये तो हमारे बस में ही नहीं है, हम कर ही नहीं सकते, ये जो है ये हो ही नहीं सकता, ये तो इस तरह है, मतलब वो नेगेटिव नहीं सोचेगा कभी भी, वो हमेशा पॉजिटिव अप्रोच लेके चलेगा। तो इसके बाद बॉस और लीडर में डिफरेंस क्या है, बॉस बताता है और लीडर करके दिखाता है, बॉस पनिश करता है लीडर मोटिवेट करता है, ठीक है, बॉस बस बैठ जाए तो लीडर आपके साथ फील्ड में होता है, ठीक है, बॉस जो है आपको माइनर जो मिस्टेक्स हैं उनके लिए मेजर किक आउट कर देगा, बस आप निकल जाएं आपसे तो होगा ही नहीं, लीडर जो है आपको ठीक करेगा, और कभी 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 कभार पनिशमेंट, यहाँ पे मैं थोड़ा सा कॉन्ट्रेडिक्ट करूँगा, डिफर करूँगा, कभी कभी पनिशमेंट लाजमी होती है, ठीक है, अगर बंदा एक रिजिड है, अगर मैं समझ नहीं रहा तो उसको आप बार बार मोटिवेट करो, फिर समझ लो वहाँ पनिशमेंट लाजमी आती है, ठीक है, अगले बंदे को ताकि पता लगे कि यहाँ पे पनिशमेंट का फैक्टर भी है, लेकिन पनिशमेंट हर चीज़ पे नहीं, हर चीज़ से मोटिवेशन, पनिशमेंट बिल्कुल रेयरली, हर दफ़ा पनिश नहीं करना आपने, बिल्कुल रेयरली, और अगले बंदे को भी टीच करना है साथ, ठीक है। बॉस जो है वो एक जो है वो सबसे ऊपर बैठा होता है कि जनाब आपने ये करना है ऐसे करना है, और लीडर जो है ना सबके लिए इक्वालिटी पैदा करता है, ठीक है, सबको एक इक्वल ग्राउंड के ऊपर लेके चलता है, ठीक है। तो बॉस लीडर में डिफरेंस ये है, और हमने लीडर बनना है, हमने बॉस नहीं बनना। द पेसिमिस्ट कंप्लेन्स अबाउट द विंड, द ऑप्टिमिस्ट एक्सपेक्टेड टू चेंज द लीडर एडजस्ट द सेल, ठीक है। जिस तरह के सर्कमस्टांसिस हों लीडर जो है ना अपने आप को उस हिसाब से ऑप्ट कर लेगा, उस तरह बना लेगा अपने आप को, वो विंड्स को अपनी तरफ ले आएगा खींच के, ये जॉन मैक्सवेल ने कहा था, ठीक है, और ये बात बड़े अच्छे तरीके से आउट बैठती है हमारे मार्शल्स के लिए भी, हमारे QRF के लिए भी, कि जिस तरह की मर्जी के एडवर्स सर्कमस्टांसिस हों, हमने देखा है कि हमारे इन पुराने जितने भी चीफ के हैं उन्होंने जो है प्रॉपर उसके साथ सेल किया चीज़ों के साथ, कहीं पर लड़ाई या कहीं पर किस तरह हुआ है तो वहाँ पर बड़े एक पॉजिटिव अप्रोच के साथ चलते हुए वहाँ पर चीज़ों को रिलैक्स किया है, ठीक है, यानी जिस तरफ भी हवाएं चल रही थी उसको, हवा को जो है अगर वो गलत तरफ जा रही थी तो उसको वहां पे रोका है, अगर पॉजिटिव चेंज की तरफ थी तो उसके साथ अपने आप को ऑप्ट किया, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि लीडर और लीडर को आपको लीडर बनाती हैं, ठीक है, और एक आपको बॉस से डिफ्रेंशिएट करती हैं, और आपको एक इंसान, मेरे ख्याल से एक अच्छा इंसान जो है ना जो एक पॉजिटिव अप्रोच लेके चलता है वो एक अच्छा लीडर बन सकता है थोड़ी सी एफर्ट के साथ, ठीक है, लेकिन एफर्ट किसी किसी को करनी आती है, तो हमने यहाँ पे एफर्ट पुट करनी है हर चीज़ के अंदर। तो आगे जो है फ्लोर इज टू आमना सतार, वो आगे आप लोगों को गाइड करेगी इसका प्रैक्टिकल जितना भी है, ठीक है। सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड, क्वेश्चन आंसर सेशन अमेंडमेंट एंटरटेन करेंगे। आमना, यू हैव द फ्लोर, काइंडली इंट्रोड्यूस योरसेल्फ फर्स्ट एंड लेट मी नो व्हेन टू चेंज द स्लाइड। ओके, एम आई ऑडिबल? Yes, you are. Yes. Assalamu alaikum ji, main hu Amna Sattar. Chief, meri video start nahi ho rahi hai. I think mere paas access nahi hai. It's okay? Okay. Assalamu alaikum ji, I'm Amna Sattar.
इंट्रोडक्शन मेरा हो चुका है ऑलरेडी. आई एम अ स्टूडेंट ऑफ डॉक्टर ऑफ न्यूट्रिशन साइंसेज 7th सेमेस्टर एंड ऑल्सो सोशल एक्टिविस्ट. सो हम लोग बात कर रहे हैं कम्युनिकेशन स्किल्स की. पहले हम लोगों ने देखा स्पेसिफिकली हर टर्म को, उसके बाद हम लोगों ने देखा लीडरशिप क्या है. तो मैं बात करूँगी कि वाई लीडरशिप, हम लोग क्यों इस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं. बहुत सी सोसाइटीज़ हैं लीडरशिप पे सेशंस रखती हैं, लीडरशिप पे लीडरशिप कैंप्स रखे जाते हैं. तो इस एक वर्ड में ऐसी क्या पावर है कि हम सब लोग इसके पीछे भाग रहे हैं. तो आप में से क्या मुझे कोई बताएगा कि लीडरशिप में कितने वर्ड्स हैं? एनीवन? लीडरशिप में कितने वर्ड्स हैं? टू वर्ड्स हैं. और कोई? देखिए पहली बात तो ये, लीडरशिप से पहले हम लोग फैमिली में फैमिली मेंबर्स के दरमियान बैठे होते हैं, किसी टॉपिक पे डिस्कशन हो रही है तो सब फैमिली मेंबर्स जो हैं पार्टिसिपेट करते हैं. कभी ऐसा नहीं हुआ कि घर का कोई फर्ज जो है वो पार्टिसिपेट नहीं कर रहा. तो मेरे ख्याल से जो मार्शल्स है उसे हम लोगों ने फैमिली समझा है. ठीक है, इधर मार्शल फैमिली के मेंबर्स बैठे हैं तो आप सब लोग प्लीज़ पार्टिसिपेट करें. ठीक है, तो जो लीडरशिप है इसमें फोर वर्ड्स हैं. फर्स्ट लीड, सेकेंड वन लीडर शिप, थर्ड वन और फोर्थ वन लीडरशिप. सो ये एक कोर्स है लीडरशिप जिसको पूरा करने के लिए हमें डिफरेंट चैप्टर्स पढ़ने पड़ते हैं. और इन चैप्टर्स को मैं जो कहती हूँ वो स्किल्स हैं. ठीक है, लीडरशिप कोर्स को कंप्लीट करने के लिए हमें स्किल्स सीखनी पड़ती हैं डिफरेंट. वो स्किल्स क्या हो सकती हैं? हमने बात किया एक कम्युनिकेशन स्किल की. ठीक है, सेल्फ कॉन्फिडेंस की, अभी यहाँ पे क्वेश्चन भी था, सेल्फ कॉन्फिडेंस स्किल. ठीक है, उसके बाद सबसे पहली बात आपको अपने आप का पता होना चाहिए कि आप में कौन कौन सी स्किल्स लैक कर रही हैं. ठीक है, तो इन सब स्किल्स को जानना लाजमी है. अब बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्हें लग रहा होगा कि हमें तो शौक ही नहीं है लीडर बनने का, तो हम लोग क्यों ये सेशन अटेंड कर रहे हैं लीडरशिप पे. तो देखिए ये जो स्किल्स हैं, ये जो चैप्टर्स हैं, ये डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करते हैं आपकी पर्सनैलिटी को, आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम कर रहे हैं, फिर ये आपको लीडर बना रहे हैं. ठीक है, तो ये डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है आपकी पर्सनैलिटी को आफ्टरवर्ड, या आपकी जो है प्रोफेशनल लाइफ में या किसी भी आप फील्ड में जाते हैं उसके लिए ये आपकी नीड है, वक्त की जरूरत है ये. उसके बाद बात आती है कि लीडर जो है हर जगह पे होता है. लीडर किसी ऑर्गेनाइजेशन का लीडर हो सकता है, किसी भी इंस्टीट्यूट का लीडर हो सकता है. ठीक है, एक मुल्क को चलाने के लिए लीडर की जरूरत होती है. इवन फैमिली का लीडर होता है, फैमिली में कोई एक लीडर ऐसे जरूर होगा जिसके बगैर कोई शादी नहीं हो सकती, जिसने जो फैसला कर दिया है उसी पे सबने कायम रहना है. ठीक है, जो कि एक डायरेक्शन दे रहा है. बेसिकली लीडर जो है वो देता ही आपको डायरेक्शन है, किस तरह से अपनी टीम को मॉनिटर करके, ठीक है, उनको गाइड करके, तो वो एक डायरेक्शन दे रहा होता है. अब क्वेश्चन आता है कि क्या कोई लीडर फेलियर की तरफ जा सकता है? बिल्कुल जा सकता है. ये जो स्किल्स हैं इनको सीखे बगैर अगर आप लीडर बन तो जाएंगे लेकिन एक इफेक्टिव लीडर नहीं बन सकते. तो यहाँ पे बात ये आती है इफेक्टिव लीडर कैसे बना जाए. उसके लिए दो फैक्टर्स हैं, लीडरशिप क्रेडिबिलिटी. क्रेडिबिलिटी बोलते हैं ट्रूथवर्दी को. ठीक है, इसके लिए दो फैक्टर्स आते हैं. फर्स्ट वन है पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट. पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट, पर्सनैलिटी ग्रूमिंग के लिए बेसिक चीज अपने आप को जाने कि आप में कौन सी स्किल्स लैक कर रही हैं. अगर मैं अपनी बात करूं 2 or 3 years back तो मुझ में कम्युनिकेशन स्किल्स लैक कर रही थी. मैंने 2 साल उन पे काम किया, किस तरह काम किया वो भी आपको बताती हूँ. सेकेंड वन सेल्फ कॉन्फिडेंस, कम्युनिकेशन. एक राइटर है सैफुद्दीन, वो लिखते हैं कि अंदाजे में हम बात बदल देता है वरना दुनिया में कोई बात नहीं. तो आपका बात करने का जो अंदाज है
आपकी बात के एक्सप्रेशन को ही चेंज कर देता है, उसकी उसके असर को ही चेंज कर देता है। इतनी जरूरी ये स्किल है। फिर उसके बाद आ जाता है कि पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए आपको करना क्या है। सबसे बेसिक चीज, अपना गोल सेट करें। फॉर एग्जाम्पल, आप लोग मार्शल्स का हिस्सा हैं, आप किसी भी सोसाइटी का हिस्सा हैं, क्या सोच के आप लोग आए हैं? आपका कोई गोल था? मैं क्या सोच के आई थी? मैं ये सोच के आई थी कि मुझे सीखना है, लर्निंग। आप लोगों का कोई गोल था? असल में बात यह है कि हमें ये एक फ्री का प्लेटफॉर्म मिला हुआ है। ये जो यूनिवर्सिटीज में सोसाइटीज है ना, ये हमें प्लेटफॉर्म मिला है इन्हीं चीज़ों को सीखने का। हम लोग बात कर देते हैं कि हमारे इंस्टीट्यूट्स हमें कुछ भी फ्री में नहीं सिखाते, इतनी इतनी फी ले लेते हैं, ये कर लेते हैं वो। तो इन इन जो ये जो प्लेटफॉर्म है, इसके जो लीडर्स हैं, जो कि अपना आपको टाइम दे रहे हैं, अपने इतने इतने साल उन्होंने इन प्लेटफॉर्म्स पे लगाए हैं सिर्फ आप लोगों को सिखाने के लिए ये सब स्किल्स, तो इसको अवेल करें। दूसरी बात ये कि हमारी थॉट ये है कि बहादुर वो है जिसमें किसी चीज़ का खौफ नहीं है। बहादुर वो है जो अपने खौफ पे फतह हासिल कर ले, ठीक है। अब मैं जो दो साल पहले मुझे लगता था कि कम्युनिकेशन स्किल नहीं है, मैं किसी से बात नहीं कर सकती, बहुत कम मैं बोलती हूँ या इस तरह से, तो मैं वही काम करती हूँ जिसका मुझ में डर है। बाज़ वक़्त ऐसे होता है हमारी बात जो है वो मुंह में है, हम लोग कन्फ्यूज हैं, हम लोग डर रहे हैं कि मैं बोलूँ नहीं बोलूँ। अगर तो आप उसे बोल देंगे आप बहुत ले जाएंगे, अगर तब चुप हैं तो आप चुप ही रह जाएंगे, ठीक है। बेसिकली जो फीडबैक होता है ना, बहुत दफ़ा मैं देखती हूँ डिफरेंट एनजीओज में भी, सोसाइटीज़ में भी, आपके जो हेड हैं या चीफ हैं वो फीडबैक ले रहे होते हैं अपने टीम मेंबर से कि आप लोग सजेशन दें या फीडबैक दें। 2 or 3 मेंबर्स से ज़्यादा कोई भी फीडबैक नहीं देता। यही आपके पास मौका है बोलने का, अपने आप को, अपनी जो स्किल्स हैं उनको इन्हेंस करने का। फिर उसके बाद आ जाता है, अगर मैं अपनी बात करूं, 3 साल पहले मेरे पास ये स्किल्स नहीं थी। मैंने यूनिवर्सिटी में आके सोसाइटीज ज्वाइन की, कोई 5 से 6 सोसाइटीज मैंने ज्वाइन की। मैंने अब ऑब्जर्व किया इनको कि मुझे कहाँ से क्या सीखने को मिल रहा है। फिर मुझे उनमें से 2-3 ऐसी लगी कि मैं हाँ सीख रही हूँ यहाँ से कुछ स्किल्स, बाकी की मैंने छोड़ दी। तभी जिनमें मैं रुकी उनमें मैं 2-3 साल से हूँ। यहाँ से सीख के मैंने इन स्किल्स को बाहर जाके एनजीओज में इम्प्लीमेंट किया, वहां पे मेरा एक्सपीरियंस, वहां से एक्सपीरियंस लेके मैं वापस यहीं पे आऊंगी। डिफरेंस क्या है लीडर्स का? जिन लीडर्स ने ये सब स्टेप्स, ये सब स्किल्स सीख के लीडर बने होते हैं, और जो इन सब स्किल्स के बगैर। मैं एक मेडिकल कैंप करवा रही थी लाहौर में, कोलैबोरेशन से था, एक और एनजीओ है, तो उनके सीईओ, उनकी टीम बहुत चिल, आराम से काम कर रहे हैं, टाइमिंग का कोई इशू नहीं है। तो मैं लीड कर रही थी कैंप को, मेरे साथ 2-3 मेंबर्स थे। तो पहले ऑब्जर्व करते हैं कि ये किस तरह काम कर रही है, फिर वो मेरे पास आए कि बोलते हैं कि आपने बहुत डरा के रखा हुआ है अपनी टीम को। जिस मेंबर को आपने बोला है कि आपने फार्मेसी पे रुकना है वो उधर ही है, जिसे आपने बोला है गेट पे रुकना है वो उधर ही है, तो मैं तो अगर अपनी टीम मेंबर्स को इस तरह से बोलूँ वो तो मेरी बात ही ना सुने। अगर फ्लैक्स एक राइट वाली इधर उधर है, आप कह रही हैं बिल्कुल बैलेंस होनी चाहिए, तो मेरे तो मेंबर्स मेरी बात ही नहीं सुनते। ये डिफरेंस है स्किल्स और विदाउट स्किल्स। और मैं प्राउडली ये कह सकती हूँ, मैं जिस प्लेटफॉर्म पे बैठी बात कर रही हूँ, ये मैंने यहीं से सीखी है स्किल्स, यहीं से सीख के मैं बाहर जाके इम्प्लीमेंट कर रही हूँ। उसके बाद बात आती है करेक्टर बिल्डिंग की, मोस्ट इम्पोर्टेंट। अच्छा, एक मुझे बात बताएं, रिस्पॉन्सिबिलिटी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में आएगा या करेक्टर में? किसका फैक्टर है, ये एलिमेंट है, कोई बता सकता है? पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एनीवन?
और हमारे करेक्टर में क्या बातें आ जाती हैं? काइंडनेस आ जाती है, ऑनेस्टी आ जाती है, रिस्पेक्ट मेन एलिमेंट. रिस्पेक्ट एक ऐसी चीज है, आप तीन लोगों के बराबर में बैठे हैं ना, आपको फिर भी ऊंचा दिखाएगी. रिस्पेक्ट एक ऐसी चीज है. अगर किसी टीम को अपने लीडर के करेक्टर का कोई वीकनेस पता है तो वो टीम कभी भी उसे फॉलो नहीं करेगी, उस लीडर को. अल्लाह ताला जो है वो सबसे बेहतरीन राजदार तो हैं, ठीक है, हमारे जो राज हमारी गलतियां छुपा लेते हैं, लेकिन एक बार ऐसा होता है कि हम अपनी उन गलतियों को बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहे होते हैं कि हाँ मैंने इस तरह किया है, किसी को क्या फर्क पड़ता है. ये चीज आपको कभी लीडर नहीं बनने देगी, करेक्टर. सो एक इफेक्टिव लीडर बनने के लिए पर्सनैलिटी, करेक्टर, ये दो फैक्टर्स हैं जो कि एक आपको इफेक्टिव लीडर बना सकते हैं. आपको अपने आप को चेंज नहीं करना. मैं ये नहीं बोल रही कि अपने आप को चेंज कर लें, बदल लें. अब इन जो ये जो स्किल्स हैं, ये जो फैक्टर हैं, इनको अपनी पर्सनैलिटी में सिर्फ ऐड करना है, अपने उस डर को ख़त्म करना है. तो इसको वाइंड अप करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी. सिर्फ लास्ट में यही बोलूंगी कि खुशी से नहीं गिरते फल झोली में, वक्त की शाख को ता देर हिलाना होगा. कुछ नहीं होगा अंधेरे को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा. तो अपनी पर्सनैलिटी पे फोकस करें, आप में कौन से फ्लॉज हैं उन्हें ढूंढें. किसी को जज करने से बेहतर है, ठीक है, हमारा क्या है, हम लोग ज्यादा टाइम उसकी लाइफ में क्या हो रहा है, उसकी लाइफ में वो क्या कर रहा है. वो अब टाइम है कि अपने आप को देखने का. आप लोगों ने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जाना है, आगे बढ़ना है, तो इन स्किल्स पे काम करने का. दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच आमना फॉर योर इनसाइट. सो बेसिकली आई होप दैट एवरीवन एंजॉयड द सेशन. सबको समझ लगी, सब ने कुछ ना कुछ सीखा है. तो अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो विदाउट एनी फर्दर डिले अपना हैंड रेस करें, तो उसके बाद उस क्वेश्चन को एंटरटेन करेंगे. जी समन, स्टार्टिंग फ्रॉम यू. मुझे पूछना था कि एज अ लीडर हाउ वुड यू मॉनिटर द परफॉर्मेंस ऑफ योर टीम. अच्छा, तो ये क्वेश्चन मेरे से है कि आमना से? ये आपसे है. आमना के लिए दूसरा क्वेश्चन है. ठीक है, तो बेसिकली अगर आपने किसी की भी प्रोग्रेस को या अपनी टीम की प्रोग्रेस को इंडिविजुअली या अपने एज अ टीम मॉनिटर करना है ना, तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप उन पे फॉलो अप रख रहे हैं चीज़ों का, ठीक है, कि आपने जो उन्हें काम दिया है, आपने उन्हें करके दिखाया है कि आपने इस तरह करना है. तो उसके बाद आपने उन्हें जो काम दिया है, क्या वो उसको प्रॉपरली कर रहे हैं, आपको बाद में आगे बता रहे हैं कि हमने ये काम किया है, ठीक है. अगर नहीं बता रहे और काम किया तो दैट इज़ ऑल फाइन टू, लेकिन वो आपको बताएं तो ज़्यादा बेहतर होती है ये चीज़, ठीक है. सबसे पहले जो चीज़ ये डायरेक्टली देखने हैं, डायरेक्टली आपको बता दें और आप डायरेक्टली पूछ लें उनसे. सबसे पहली चीज़ तो ये है मॉनिटर करना. सेकेंडली जो है वो ये है कि आप खुद चीज़ को जज कर रहे हैं, आप खुद देख रहे हैं चीज़ों को, ठीक है. एक अच्छा लीडर वो है जो पूरे के पूरी टीम को इंडिविजुअली हर एक को जो मॉनिटर कर रहा है. रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बहुत बड़ी है कि आप हर एक को मॉनिटर कर रहे हैं. आप कहीं भी आपका पर्सनल बायस आ सकता है, कहीं पर भी आपको गुस्सा आ सकता है, लेकिन आपको सारी चीज़ कंट्रोल करना पड़ता है. आप दूसरी चीज़ ये है कि आप हर एक को अपनी फ्रॉम योर आई जज कह रहे हैं, अपने तरीके से जज कह रहे हैं कि ये इसको काम मैंने इस तरह दिया तो ये कर रहा है कि नहीं कर रहा. फिर तीसरी चीज़ आप उसकी डेवलपमेंट देख रहे हैं कि उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट किस तरह चल रही है आपकी टीम की एज अ होल, एज अ और आपके एक इंडिविजुअली किस तरह डेवलप हो रहे हैं अपने आप में, अपनी साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, अपने स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से, किसी भी तरह जो भी आप उन्हें डेवलप करना चाह रहे हैं तो किस तरह डेवलप कर रहे हैं अपने आप को, डेवलपमेंट हो रही है उनकी अपनी पर्सनल डेवलपमेंट. उसके लिए यही होता है कि आपने जो उन्हें चीज़ सिखाई है क्या वो उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं,
अगर नहीं कह रहे तो यानी वो ठीक काम नहीं कर रहे, सिंपल इज दैट। अगर कह रहे हैं तो उन्होंने आपकी बात सीखी, आप उन्हें मॉनिटर कर रहे हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। चौथी चीज़ ये है कि आप टास्क असाइन करें डिफरेंट, ठीक है। आप डिफरेंट टास्क असाइन किए हैं लोगों को, ठीक है, और अगर वो टास्क आपको कंप्लीट करके दे दिया उन्होंने, ठीक है, तो ये नहीं उन्होंने आपका काम कर दिया, उन्हें पता है काम किस तरह करना है, उनकी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी जा रही है। और अगर किसी ने काम नहीं किया तो वो काम नहीं है। लास्ट चीज़ ये है कि आप उनके एटीट्यूड मॉनिटर कर रहे हैं कि वो आपको किस तरह आपको रिस्पॉन्स कर रहे हैं चीज़ों पर। काम कह रहे हैं एटीट्यूड नहीं ठीक ठीक, तो हमें इस तरह का काम नहीं चाहिए, हमें प्रॉपर एटीट्यूड चाहिए फ्रेंडली किस्म का, ठीक है। अगर हम उनके साथ एक लीडर की तरह फ्रेंडली तरीके से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो हमें उनसे भी एक्सपेक्ट करते हैं कि पूरी टीम के साथ और इंडिविजुअली हमारे साथ वो एक फ्रेंड की तरह ही काम करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ चार पाँच चीज़ें हैं जो कि हमें मद्देनजर रखनी पड़ती हैं, या डायरेक्ट कर लें या इनडायरेक्टली कर लें, कुछ में से डायरेक्ट हैं कुछ इनडायरेक्ट हैं। एनी कन्फ्यूजन? कुछ ऐसे होते हैं जो बाय बर्थ जिन्हें अल्लाह ताला ने इतना पोटेंशियल दिया होता है कि वो दुनिया में जाके लीड कर सकें, और कुछ जो टाइम टू टाइम डेवलप करते हैं और फिर एक लॉयर से मोहम्मद अली जना बन जाते हैं, और कुछ फिर मुझ जैसे होते हैं जो किसी से मोटिवेट होते हैं थ्रू ट्रेनिंग फिर वो लीडर बनते हैं। सो मैंने अपने आप को सेल्फ मोटिवेट बहुत ज़्यादा किया है, मैंने हर वो काम किया है जिससे मुझे डर लगता था, ठीक है। तो सीखना पड़ता है, इसके लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है, बहुत टाइम भी लगता है। अगर आप कहें कि असल में ना हम लोगों ने गोल बना लिया है कि हमें फेम चाहिए, ये बुरी बात नहीं है, हर किसी का शौक होता है, लेकिन मैंने मेरा ये गोल था कि मुझे सीखना है फिर आगे जाना है। बाकी इज्जत जो है वो अल्लाह ताला फिर आपको इतनी देते हैं कि आप उतनी डिजर्व भी नहीं करते। तो जब तक आप इन स्किल्स को टाइम नहीं दोगे सीखने में तो आप एक लीडर नहीं बन सकते। तो पहले टाइम दें, मुझे टाइम लगा 2 साल जिसके लिए मैंने मुझे अप्रोच किया गया प्रेसिडेंट के लिए, वाइस प्रेसिडेंट के लिए, मैंने सब छोड़ दिया क्योंकि मुझे लगा कि मैं अभी इस काबिल नहीं हूँ कि मैं लीड कर सकूँ एक टीम को। और अब अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसा टाइम है कि मुझे कुछ सीईओज अप्रोच करते हैं कि हमें आपकी ज़रूरत है। तो ये जो सब्र था 2-3 साल का, ये जो मेरी लर्निंग थी, ठीक है, उसी का सिला मुझे मिल रहा है। तो बेसिकली फिर वही बात कि लर्निंग बहुत लाजमी है, कभी लर्निंग का प्रोसेस ना छोड़ें, मतलब कभी ये ना समझें कि आप परफेक्ट हो गए हैं, लर्निंग हमेशा चलती रहेगी ज़िंदगी भर। उज़ैर आपका क्वेश्चन? मुझे ये बता दें कि किस तरह हम एक लीडर को जस्टिफाई करते हैं, क्योंकि आजकल जो है ना वो माहौल इस तरह, लोग जो है ना चलाक हो गए हैं, ठीक है, वो बॉस भी जो है ना वो किसी ना किसी तरह सूरत लेके वो लीडर्स का काम कर रहा होता है, ठीक है। तो उस तरह उस बंदे को किस तरह जस्टिफाई करें कि यार ये लीडर सही है, इसके पीछे चलना चाहिए। ठीक है, सो बेसिकली ना यहाँ पे सबसे मेन चीज़ यहाँ पे ये आ जाती है कि पॉलिटिकल टर्मिनोलॉजी है, एक थोड़ी सी टेक्निकल हो जाएगा ये, पॉपुलिज्म, ठीक है, कि जो हमने देखा है कि कुछ जो अथॉरिटेरियन जो हैं, मतलब जो अपनी बात मनवाना चाहते हैं, ठीक है, वो स्पीच के ज़रिए अपनी स्पीच को इस तरह का बनाते हैं कि अगला बंदा इन्फ्लुएंस हो जाए तो उनसे बड़ा मोटिवेट, उनसे बड़ा अट्रैक्ट हो जाता है उनकी तरफ, यार इसने तो क्या बात कर दी, इसने तो क्या बात कर दी, क्या बात कर दी। अब हम देखते कहाँ पे हैं कि इसने जो बात की है वो क्या बात पर्सनल लेवल पे या अपनी फैमिली लेवल पे इम्प्लीमेंट कर रहा है वो, ठीक है, बात तो कर दी है उसने, क्या उस बात को इम्प्लीमेंट कर रहा है वो अपने ऊपर, ठीक है, कि सिर्फ बाकी सर उसे एक्सपेक्ट कर रहा है वो कि हो जाए ये चीज़, ठीक है। सबसे मेन पॉइंट ये है कि आप इस चीज़ को देख लें, अगर एक बात की है, अगर किसी ने बात की है जी कि हमें जो है प्लांट्स लगाने चाहिए, ठीक है, और उसके अपने घर में प्लांट्स नहीं हैं, तो आप बात तो उसने बड़ी अच्छी की है कि जनाब सबके लिए फ़ायदा मंद है, लेकिन वो घर में इस तरह का काम नहीं कर रहा कि यार जगह ज़ाया हो गया, मैं कोई चीज़ बना लेता हूँ कोई और ना, ठीक है, मतलब अपने पर्सनल गेन को वो आगे रख रहा है लेकिन दूसरों के पर्सनल गेन के ऊपर जो है वो एक चेरी पिक ला के चीज़ बड़ी प्यारी सी उसको डेकोरेट करके हमें बता दी है उसने चीज़, ठीक है, तो हम उसे बड़े मोटिवेट हो गए जी, हम तो इन्फ्लुएंस हो गए उससे बहुत ज़्यादा। और दूसरी चीज़ ये है कि इंसान अपना आप जो है ना बहुत ज़्यादा अवेयर रखे, इंसान अपना आप से अवेयर हो कि अगले बंदे ने कोई बात की है और वो गलत बात कर रहा है आपके साथ,
लेकिन उसकी बात इस तरह शुगर कोटेड है कि आपको वो बात सही लग रही है लेकिन आपको एट द एंड पता है कि इसने बात गलत की है, तो आप उधर उससे क्वेश्चन कर सको, आपको पता हो कि इसने बात गलत की है। और ये तब होगा जब अपने राइट से अवेयर होगे, आपको चीज़ों का आइडिया होगा, आपको डेवलपमेंट्स का पता होगा, जब आप एक बिल्कुल आपकी लर्निंग चल रही होगी ना साथ साथ, आपको चीज़ों का पता होगा, आपको तब सही पता लगेगा कि लीडर कौन है और बॉस कौन है। ठीक है, क्योंकि लीडर जो है वो बात सही करता है, वो खुद भी इम्प्लीमेंट करता है, वो बात सारी चीज़ों को देख के करता है। वो बॉस जो है वो सिर्फ बात करता है, वो करता नहीं है, सिर्फ बात करता है वो। ठीक है, जो अपने आप को लीडर बनाने की ट्राई करेगा, सबसे बड़ी बात ये है कि जो बोल के इम्प्लीमेंट करके दिखा रहा है ना आपको खुद करके, वो ऐसा लीडर है। मेरे इन माय ओपिनियन एक मेजर चीज़ यही है मेरे लिए। और दूसरी चीज़ ये कि आप खुद अपने आप को अवेयर इतना रखें कि आप किसी दूसरे की तरफ जाना ही ना पड़े, आपको किसी दूसरी चीज़ को देखना ही ना पड़े। आमना, आपका इस पे इनपुट इस क्वेश्चन पे कोई? ये ऐड करूंगी कि आपको अपना कैसे पता चलेगा कि आप एक अच्छे लीडर हैं या नहीं, तो इसकी एक ये ट्रिक है कि जब लीडरशिप आपकी अपनी पर्सनैलिटी में चेंजेस लाना शुरू कर दे, आपको लगे कि आप भी चेंज हो रहे हो, तो उस दिन आप लोग समझ जाओ कि आप लीडर हो। आपके अंदर और बाहर में तजाद नहीं होना चाहिए। ठीक है, सो लास्ट क्वेश्चन रेहान। अस्सलाम वालेकुम। मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि क्या हर बंदे में लीडरशिप की एबिलिटी पाई जाती है, या ये सिर्फ और सिर्फ सीखना होता है सबको लीडरशिप बनने के लिए? ये जिस तरह आमना ने भी बात की थोड़ी देर पहले कि कुछ जो हैं वो बॉर्न लीडर होते हैं, कैरिश्मेटिक लीडर्स कहा जाता है उन्हें ना, ठीक है, तो उनकी पर्सनैलिटी ही इस तरह की होती है। ठीक है, अगर इसमें अब एक एग्जाम्पल है, कॉन्ट्रडिक्शन है बहुत ज़्यादा है, लेकिन इमरान खान को कैरिश्मेटिक लीडर कहा जाता है। ठीक है, कि जब से वो एक फील्ड के अंदर है, क्रिकेट के अंदर है, कहीं पर भी है, तो उसकी पर्सनैलिटी इस तरह की थी कि लोगों ने उसको पसंद किया। ठीक है, तो एक तो वह टाइप के लीडर है ना। ठीक है, फिर एक टाइप के लीडर वो हैं जो अपने आप को बनाते हैं खुद, सेल्फ लर्निंग से बनाते हैं। ठीक है, तो इसमें कोई ना कुछ बॉन्ड भी होते हैं, कुछ लर्न करके आते हैं, ठीक है, कुछ सीखते हैं, कुछ सिखाते हैं, मतलब ये प्रोसेस है एक। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर इन माय ओपिनियन यही है कि सीख के भी लीडर बनाया जा सकता है, और कुछ बॉन्ड लीडर भी होते हैं। ठीक है, अभी आप पे है कि अपने आप को पहचाने, सेल्फ अवेयर हों कि आप कौन से लीडर हैं। अगर आपको लग रहा है आप कैरिश्मेटिक नहीं है, तो अपने आप को डेवलप करें, और जो कैरिश्मेटिक भी है वो भी इवेंचुअली अपने आप को डेवलप करता है फिर। ठीक है, हम देखते हैं कि वो बार बार जो है, अगर मैं तो फिर वही बात, ये पॉलिटिकल कॉन्ट्रडिक्शंस हैं किसी बंदे के साथ, लेकिन इमरान खान जब भी कोई बात करता, कोई चीज़ कोट करता, कोई बुक कोट कर देता साथ साथ, यानी उसे अवेयर है चीज़ों से। ठीक है, हमें पता है कि वो पढ़ा लिखा इंसान है, वो चीज़ों का आइडिया है उसे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या चीज़ एक जनरेट हो गई कि वो एक साथ साथ लर्निंग के प्रोसेस में है। तो एक लीडर जो है ना, वो लर्निंग का प्रोसेस कभी नहीं छोड़ता, तो आप लर्निंग से ही एक अच्छे लीडर भी बन सकते हैं। सो फीमेल्स की तरफ से एक और क्वेश्चन है, इसके बाद क्वेश्चन डिटेन नहीं करेंगे। अरीज, काइंडली आस्क। मेरा क्वेश्चन ये था कि आप कम्युनिकेशन बैरियर्स बता रहे थे, तो उसके बाद आपने बताया कि एंगर इश्यूज जो होते हैं, ये मेरे स्किप हो गया है कि एटीट्यूड बैरियर्स में आता है वो या परसेप्शन में? मतलब हिस्ट्री पता हो, अगर एक इंसान को हिस्ट्री ना पता हो तो भी वो गुस्से में आ सकता है, या फिर एटीट्यूड में जाता है कि वो बात नहीं सुनना चाह रहा। देखें, इसके अंदर ना अभी मल्टी अप्रोच है, आप किसी भी चीज़ को, फैक्टर को ना, तीन चार चीज़ों के अंदर लेके जा सकते हैं। ठीक है, अब गुस्से में आपकी लैंग्वेज भी चेंज हो सकती है। ठीक है, आप एकदम इंस्टेंटली शिफ्ट कर जाएं किसी और लैंग्वेज पे। ठीक है, यहाँ पे लैंग्वेज बैरियर जनरेट हो जाएगा। आप गुस्से में हैं, आपको, आप किसी और चीज़ पे गुस्से में हैं और आप बात को परसीव नहीं कर रहे ठीक तरह, तो यहाँ पे परसीव करने में एक बैरियर आ गया। ठीक है, या फिर आप अगले बंदे के साथ वैसे ही अगले बंदे को अच्छा नहीं समझते और गुस्से में उसके साथ बात करते हैं, तो यहाँ पे एटीट्यूड बैरियर आ गया। ठीक है, तो ये तीन चार चीज़ों के अंदर फॉल करती हैं चीज़ें। एक एक चीज़ जो है वो कभी एक स्पेसिफिक चीज़ के अंदर फॉल कर सकती है, और काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के अंदर भी फॉल कर सकती है। ठीक है, तो बेहतर तो हाल यही होता है कि अगर अगला बंदा गुस्से में, तो उसे उस टाइम बात ना की जाए, उसे उसकी स्पेस दी जाए। एक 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 तो एक फंडामेंटल सी चीज़ है ये कि अगले बंदे को उसकी स्पेस देनी चाहिए, ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए किसी को, अगले बंदे को उसकी स्पेस दें। एंगर मैनेजमेंट के ऊपर जो प्रॉपर जो सेशन है वो कल होगा इंशाल्लाह, एंगर मैनेजमेंट पे और टीम वर्क पे, उसके अंदर आपको इन चीज़ों के बारे में बेहतर चीज़ों का पता लगेगा। लेकिन एंगर जो है ना, वो बेसिकली
वो तीन चार चीज़ों के अंदर फॉल कर सकती है। तो फिर वही बात कि बेहतरी इसी में है कि एंगर जब बंदा गुस्से में आए ना तो यहाँ तो खुद बात ना करे, गुस्से में की हुई बात हमेशा जो है अपने आप को ही बैकलैश फेस करना पड़ता है उस बात से। तो गुस्से में कोशिश करें ज़रा खामोशी इख्तियार कर लें, या फिर अगर आपके गुस्से पे आप कंट्रोल है तो फिर बात करें, अपने गुस्से को साइड पे रख के कभी अपना गुस्सा अपनी बात के दरमियान ना आने दें। जब आप गुस्सा आपके किसी भी दरमियान आएगा तो आप पेपर के दौरान गुस्सा आया तो आप पेपर में फेल हैं, रिलेशनशिप के दौरान गुस्सा आया तो आप रिलेशनशिप ख़राब करेंगे, टीचर के साथ गुस्सा आया तो आप क्लास का माहौल ख़राब करेंगे, किसी इवेंट के दौरान आप गुस्सा आया तो आप पूरा इवेंट ख़राब करेंगे। तो गुस्सा जो है ना वो एक एक ग्रेटर एक जो है आपका हार्म उसको दावत दे रहा होता है बस। तो गुस्से में यही है, गुस्से में ज़रा खामोश हो जाएं, या फिर अगला बंदा जो बात करे तो उसको भी ज़रा आप एक अच्छे तरीके से उसे कह दें कि हम बाद में बात कर लेंगे, आप बैठ जाएं हम बैठ के बात करते हैं, या आप उसे इस तरह करके उसकी उसको उसका उसका माइंड चेंज करके तो आप फिर उससे बात करें, या बात ना करें उसके साथ कह के कि अभी मैं बिज़ी हूँ या बिज़ी हूँ ना कहें, किसी ऐसे तरीके से कहें कि अगले बंदे को बात फील ना हो ना वो कि आप उससे बात नहीं करना चाह रहे सिर्फ इस वजह से कि वो गुस्से में है। तो इस प्रॉपर सेशन वही बात कल होगा, तो अभी हम इस चीज़ को यहाँ पे वाइंड अप करते हैं क्विकली। इसके बाद QRF के एक इंट्रोडक्शन के बाद कि QRF क्या है और QRF क्यों बनाई गई और QRF और मार्शल्स में डिफरेंस क्या है, तो उसके लिए आई वुड लाइक टू आस्क अंसलिशा टू काइंडली हैव द डिस्कशन विद पार्टिसिपेंट्स। अंस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आवाज आ रही है मेरी? जी अंस आ रही है आवाज। ओके लेट्स स्टार्ट। अच्छा फर्स्ट ऑफ ऑल एक थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मेरा कि हमें मैंने में सैयद अंसल शाह बीएस एज अ मार्शल काम किया है और एज अ फॉर्मर डेप्यूटी चीफ ने मार्शल का और नाउ आई एम सर्विंग एज अ चीफ ऑफ यूएमटी QRF। QRF बनाने का मकसद क्या है? बेसिकली जब चार साल हमने मार्शल में काम किया और हम गाहे बगाहे अपनी जो टीम है उनको एजुकेट भी करते रहे हैं, उनके ट्रेनिंग भी करवाते रहे हैं डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे, बट मैं बहाज हम दोनों इकट्ठे आए थे, आज हम लोग इकट्ठे हैं, हम लोग एक चीज़ नोट करते थे कि नॉर्मली जो हमारे बाकी स्टूडेंट्स हैं उनको हम उनके अंदर ये चीज़ें काफ़ी लैक कर रही हैं। लाइक हम लोगों को एजुकेशन तो दी जाती है, तालीम तो दी जाती है, बट तरबियत काफ़ी ज़्यादा लैक कर रही है। तो हम लोगों ने ये जो प्लेटफॉर्म बनाया है बेसिकली तालीम को यूनिवर्सिटी में ले रहे हैं तरबियत के लिए। अब तरबियत जो है वो डिफरेंट टाइप की होती है, लाइक आप लोगों को क्या कहते हैं, एक तो दूसरी तरबियत होती है ना, जैसे फॉर एग्जांपल आपकी पर्सनल ग्रूमिंग यूनिवर्सिटी में आपको क्लास में मोस्टली ये होता है कि टीचर का वर्कलोड इतना होता है आपकी पर्सनल ग्रूमिंग नहीं वो करते, आपकी पर्सनैलिटी बिल्डिंग नहीं करते, करेक्टर बिल्डिंग नहीं करते, आपको लीडरशिप स्किल्स नहीं सिखाते, आपको इवन ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर नहीं सिखाया जाता। एक सब्जेक्ट होता है कुछ डिग्रीज में, बट वैसे आपको नॉर्मली ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर नहीं सिखाया जाता है कि आपने एक्ट कैसे करना है। दूसरी चीज़ आ गई कि एक अर्सा पहले जब हमारे पेरेंट्स इवन कॉलेज में थे तो वहाँ NCC की ट्रेनिंग होती थी, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको सिखाई जाती थी, आपको सर्वाइवल ट्रेनिंग सिखाई जाती थी, आपको सेल्फ डिफेंस भी सिखाया जाता था और डिफरेंट आपको यानी रेस्क्यू की जो बेसिक ट्रेनिंग थी वो सिखाई जाती थी और डिफरेंट ट्रेनिंग थी। बट हमारे टाइम पे ये ट्रेनिंग जो है अब नहीं दी जाती, बट ये चीज़ है कि ये जो ट्रेनिंग है ये असेंशियल ट्रेनिंग है, यानी कि ये आपके लिए हर बंदे को आनी चाहिए। और यहाँ आके आप अगर यूनिवर्सिटी में सर्वे कर लें तो तकरीबन आप अगर करें तो 1-2% में होंगे जो परसेंट लोग होंगे जिनको क्या कहते हैं रेस्क्यू की प्रॉपर ट्रेनिंग आती है, उनको पता है प्रॉपरली पता है कि CPR किस तरह करना है, लोगों को नहीं पता। और ये एक मेन चीज़ है, आप एक छोटी सी स्किल से आप किसी बंदे की जान बचा सकते हो और आपकी छोटी सी कोताही किसी बंदे की जान भी ले सकती है। और अगर हम बात करें कि UMT क्विक रिस्पांस फोर्स, इसको हम किस क्लब को कोई और नाम भी दे सकते थे, बट वाई क्विक रिस्पांस फोर्स, अब किसी भी कोई भी इंसिडेंट होता है, कोई भी एक्शन होता है, उसका जो आउटकम है टोटली इस चीज़ पे रिलाई कर रहा होता है कि आप उसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं। कोई भी एक्शन हो गया, कोई आग लगी, आपने उसको टाइमली रिस्पॉन्स कर लिया तो आप बच जाएंगे उसके बैड आउटकम से। अगर टाइमली आपने रिस्पॉन्स नहीं किया तो आपका क्या नुकसान काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। इसी तरह हमारे इधर मोस्टली जो एक्सीडेंट्स होते हैं, ठीक है, उसमें मेजॉरिटी जो कैजुअलिटीज़ होती हैं या परमानेंट डिसेबिलिटीज हो जाती हैं लोगों की, वो इस वजह से है कि जो ऑन द स्पॉट लोग मौजूद थे
उन लोगों ने प्रॉपरली रिस्पॉन्स नहीं किया, उसको मिस हैंडल किया, उनको प्रॉपरली रिस्पॉन्स करना नहीं चाहता, उनको रेस्क्यू की बेसिक ट्रेनिंग नहीं किया थी, तो उस वजह से अगलों को क्या होता है, किसी का अगर इंटरनल ब्लीडिंग हो गई है उसको हम पानी पिला देते हैं और बाकी चीज़ें कर लेते हैं, उससे उसकी कैजुअलिटी तक की नौबत आ जाती है। तो ये बेसिक ट्रेनिंग देने के लिए हम लोगों ने एक प्लेटफॉर्म बनाया है जो कि मोस्टली जो अगर हमारी जो टीम एग्जीक्यूटिव बॉडी है वो फॉर्मर मार्शल्स के हैं, इवन करंट मार्शल्स हैं वो, ठीक है। तो ये है कि ये प्लेटफॉर्म इसलिए बनाया है कि नॉट ओनली फॉर मार्शल्स, फॉर एवरीबॉडी हम ये ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। मार्शल्स के लिए ये है कि कंपल्सरी हो, क्योंकि उनका काम है, क्योंकि उन्होंने मेन स्ट्रीम के ऊपर आपके इवेंट्स के ऊपर होना होता है, उनके लिए ट्रेनिंग एसेंशियल है। तो ट्रेनिंग हम मोस्टली पर्सनल डेवलपमेंट की करवाएंगे और कैरेक्टर बिल्डिंग, लीडरशिप स्किल्स हैं, उसके बाद हमारा सर्वाइवल ट्रेनिंग है, रेस्क्यू ट्रेनिंग है, और इस तरह की जितनी भी ट्रेनिंग है हम ये ऑफ एंड ऑन हम ये सेशन करवाते रहेंगे। कुछ कोई प्रॉपर कोर्सेज होंगे, कुछ सिर्फ वन टाइम सेशन होगा, और इस तरह के सेशन करवाएंगे। थैंक यू सो मच। तो बेसिकली बात फिर वही है कि हम मार्शल से ग्रूम होके बेसिकली आप अगर हमारे प्लेटफॉर्म्स पे जा रहे हैं, सीनियर्स, आप सीनियर्स को देखें, आप सीनियर्स किस किस पोजीशंस पे हैं इस टाइम, मतलब कोई सीनियर जो है ना एग्जीक्यूटिव पोजीशन के अलावा कहीं पे सर्व नहीं कर रहा इस टाइम, अगर आप देखें फॉर्मर चीफ को, ठीक है, फॉर्मर चीफ में से कोई एग्जीक्यूटिव, सारे एग्जीक्यूटिव पोजीशंस में ऑलमोस्ट, या कोई अपनी हायर स्टडीज कंप्लीट कर रहे हैं, वो एक अलग सिनेरियो है। आपका जो जो फाउंडिंग है, ठीक है, राणा फाइव, वो एक उनकी पर्सनैलिटी सारों को आइडिया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं रिसेंटली रमशा की, रमशा चीफ की, तो उन्होंने भी आई एस पी आर तक में जाकर सर्व किया, ठीक है, तो आई गेस वो स्टिल उनके साथ हैं, ठीक है। तो यानी कहीं ना कहीं उनको कहीं ना कहीं फ़ायदा दिया उनके कॉन्फिडेंस ने, उनके स्किल्स ने, ठीक है। तो बेसिकली क्यू आर एफ का साथ मकसद किया कि हम आपको एक अच्छे प्रोफेशनल के साथ एक अच्छा इंसान भी बना रहे हैं, ठीक है। क्यू आर एफ से हम ये फ़ायदा देंगे आपको कि आप रोड पे कोई इंसिडेंट देखते हैं, कोई एक्सीडेंट देखते हैं, तो आप वहाँ पे रुक के अगले बंदे की मदद करें, ठीक है, आपको आइडिया हो चीज़ों का, आपके पास जब रेस्क्यू ट्रेनिंग होती है आपको बैच भी मिलता है प्रॉपर, तो आपको आइडिया हो जाता है कि जनाब किस तरह आपने अगले बंदे से डील करना है, तो एक अच्छा इंसान भी बन जाते हैं आप, ठीक है। तो एक लीडर के लिए आपको एक अच्छा इंसान भी होना चाहिए। तो मैं एक और बात ऐड करूंगा कि एक लीडर वही होता है जो नॉर्मली एक जो क्राउड से एक अच्छा ऑर्डिनरीली रिएक्ट करता है किसी चीज को। एग्जैक्टली वो वही रिएक्शन उसको लीडर बनाता है, बिल्कुल इस तरह ही है। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेस सेशन। आई होप यू ऑल आर अवेयर ऑन द प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन एंड व्हाट इज लीडरशिप, हाउ टू बी अ गुड लीडर, and that journey that Amna told you, that Amna shed light on her journey, that should be an inspiration for you all. So basically aaj ka webinar jo tha, aaj ki series ka pehla part, aaj ka ikhtitam, culminate with, so thank you so much for your time. So kal inshallah 3 at 3 p.m. Zahra Jafri hain, wo session denge anger management and teamwork ke upar, theek hai। शी इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, स्पेशल एजुकेशन के अंदर है, उनका रोल मोटिवेशन स्पीकर हैं वो, ठीक है, रोटरी क्लब के सदस्य है उनका अटैच रैम, तो एक लर्न पर्सनैलिटी है वो भी इस फील्ड की, ठीक है। सो कल इंशाल्लाह एट 3, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।